So, a very good evening to all of you. And I welcome you all to the second part of the marathon on the second ARC report on crisis management, which is going to be a comprehensive and holistic summary. And this will be serving as a one-stop destination for your ARC reports full coverage. So, before we begin, please let me know that the audio is fine and video is okay, and we will be waiting for 2 to 3 minutes so that more people can join us. Yes, so as far as I can, you know, figure out, so audio is okay. So let us wait for 2 to 3 minutes so that more people can join, and already there are people have joined us. So you all guys, you can send a hi on comment section, and we will be beginning the today's class. And before that, please take out a notepad and a pen and keep them handy with you. Okay. Hi Juhi, how are you? Good evening Juhi. And more people have joined, so I welcome all of you. You can please send a quick hello or hi. Hi Jitender, good evening. Hi Manjeet, good evening. Sudarshan, good evening. How are you all? And how is the weather there in Delhi? It's weather is not good. Okay. But I think that won't deter us from completing our today's class. So hi Manjeet, hello, good evening, welcome to the class. So guys and girls, please take out a notepad and a pen and keep it with you. Okay, hi Bhavna, how are you? Good evening Bhavna. So you all can please take out a notepad and a pen, you keep it with you, because we'll be also discussing some add-ons, okay, some extra keyword research. So that is there. And before beginning the class, I would like to tell you that today the session can go till like 2.5 hours. It might be okay, because today we have to discuss more than what we did yesterday. Okay, so it might be that the session can be extended till 6:30 p.m. So let me know when you guys need a 2 minutes break. Fine, so we will take a 2 minutes break as well. When you feel exhausted, let me know. Fine. And hi Bhavna. Okay, so Manjeet is telling that it's raining here. Okay, Joey is telling that it's good in Lucknow. Fine, so in Bangalore, in Delhi, the weather is not good. Fine, so now this is about me. Fine, I have cleared UPSC CSE mains 2019 in my very first attempt in 2019, and in the same year I have cleared my CAPF written as well. Fine, and I am a BTech degree holder in computer science and engineering from BIT Sindri, Dhanbad, Jharkhand. Fine. And yesterday a lot of people were asking about the Telegram channel where they can get the PDF. So this is the Telegram channel. Today I have included that in slide. So this is the channel, that is Road to Civils. You can join this channel and you will be getting the PDF of all the second ARC reports which I will be covering. Apart from that, I am also taking a course, that is Rajya Sabha TV, the Big Picture Debate Analysis. In this again we are covering the topics which are important from mains and prelims perspective in an integrated manner, and I am uploading the PDFs in the channel. And these classes are also very, very, you know, comprehensive and holistic. You can join them. So I will be coming on Monday, that is tomorrow at 7 p.m. fine, with this course on An Academy's UPSC Current Affairs channel. And please, you can join this Telegram. You will be getting all the updates. You won't miss any of my classes. Fine. And you can follow me on An Academy. This is my profile, that is @sumit1920. Fine, this is the profile which you can follow on An Academy. So now, yeah, so this is the same thing which I want to tell you all. So the people who are new, hi Manjeet. Okay Manjeet, you are from Hazaribagh, Jharkhand, that's great. So in Jharkhand rainfall is there. So Juhi is telling no problem. Okay Juhi, fine. So just all people, just try to concentrate for 2.5 hours. We will take a break of 2 minutes in between, and this will also, you know, it will act as an exercise in your mains exam answer writing, because there we need to give 3 hours without 1 minute break, isn't it? So let us begin now. So this is once again consistency. There are many people who are only waiting for PDF, or they think that just by getting PDF in the Telegram group they will be able to comprehend everything, but that is a myth. You need to attend the class, because in class we discuss many things which is not there in PDF, and we also try to interlink many, you know, keywords which are there in PDF. So that is why attending class and being consistent is very important. And once you attend the class, then in order to go through the 80 or 100 pages PDF, you will take maximum 1 hour. That is the point. Okay.
And so this is there. In class we have elaborate explanation and we focus on interlinking and dynamic interaction. Again today I will be asking some questions and be prepared. I think all of you are prepared because today's first question is LDN. So tell me, what do you mean by LDN? What is the full form and what do you mean by LDN? Today this is the first question of our class. So today we are beginning our class with a question. Fine. So this video, this course which I have brought, that is the marathon session for ARC coverage, both fresher and veteran, you can gain maximum out of this course and all of you will be able to understand whatever I explain. Fine. Then again, mode of language, you all had told me yesterday also itself, I will be using English. Hindi or English, dono ka main use karunga aur koshish karunga ki maximum English mein rahe. Par jahan pe aapko problem ho Hindi medium wale, aap mujhe batana comment section mein, main us cheez ko Hindi mein samjhaunga. Fine, that is the point. Then this is again going to be a power packed class because I have been preparing for it from last 4 to 5 days. A lot of stuff I have just inculcated. So you need to pay full attention. Dimaag ka acche se use hone wala hai abhi, theek hai? Chaliye, to ready hai. Start karte hai class. Okay, Navya, how are you, Navya? Good evening, welcome to the class. Hi, Sandeep. Hi, Kiran. Good evening, Kiran. Okay, Sandeep is telling, sir, is this ARC report on crisis management would be enough for GS3 disaster management? Yes, Sandeep, this will be more than enough. Almost everything we are covering, whatever things are there which I am not covering, I am giving a reference to it, that you please cover it from so and so sources. So if you focus on it, maximum part of disaster management in GS3, you will easily be able to cover and you will nail it. Aap fod denge, theek hai? Ye mera pakka vaada hai aapse, theek hai? To chaliye ab start karte hain. Kal hum logon ne ye do slides complete kiya tha aur hum log isme the, theek hai? To aaj hum log in saare ko cover karenge. ये जो है, इन स्लाइड्स में उतना टाइम नहीं लगेगा. जो मेन टाइम टेकिंग है वो 3 और 4 है, ठीक है? 3, 4 और 5 इसमें टाइम लगेगा. और एक ये वाला ड्रॉट मैनेजमेंट, ये मैंने आपको कल भी बताया था कि दिस इज अ वेरी यूनिक एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. व्हाई आई हैव टोल्ड यू यस्टरडे दैट वी लिंक्ड इट विद फंडामेंटल राइट्स, वी लिंक्ड इट विद सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, वी लिंक्ड इट विद फंडामेंटल राइट्स SDGs, देन DPSP, देन पॉवर्टी, हंगर, एवरीथिंग, इजंट इट? तो इसीलिए दिस इज अ सेपरेट हेडिंग. सो लेट अस बिगिन नाउ. नीलम इज टेलिंग दैट सर सारी ARC पढ़ना जरूरी है. नीलम, एक्चुअली देर आर 15 ARC. ओके, तो ये जो 15 है इसमें आप लोगों को या फिर हम लोगों को 14 पढ़ना जरूरी है. और एक एक ARC आप एक एक GS पेपर के एटलीस्ट 7 से 8 जो आपको सिलेबस में पॉइंटर्स हैं उनसे आप रिलेट कर सकते हो, ठीक है? और आप लोग अपना अपना ऑप्शनल भी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो तो मैं और बता पाऊंगा कि क्यों और रिलेवेंट है. अगर आपका ऑप्शनल PSIR है, ठीक है, या फिर PBAD है, या फिर सोशियोलॉजी है, या फिर साइकोलॉजी है, या फिर फिलोसफी है, अगर इन ऑप्शनल्स के आप स्टूडेंट हो, इफ़ ह्यूमैनिटीज इज योर ऑप्शनल, देन सेकेंड ARC इज लाइक अ ब्रह्मास्त्र फॉर यू. ओके, मार्क माई वर्ड्स, सेकेंड ARC हमारे लिए ब्रह्मास्त्र है. तो तब तक मैं LDN पे जाऊँगा. आपसे ये क्वेश्चन था कि वॉट डू यू मीन बाई LDN? सो किरण इज टेलिंग दैट प्रेजेंस ऑफ सॉल्ट इन वाटर एंड सॉइल. किरण, वॉट डू यू मीन बाई दिस? ओके, भावना इज हैविंग PBAD. सो भावना, दिस इज ब्रह्मास्त्र फॉर यू. इवन आई एम हैविंग माई ऑप्शनल एज PBAD. ओके, जूही अगेन सोशियोलॉजी, हाईली रेलिवेंट. ARC इज हाईली रेलिवेंट फॉर यू गाइज. मंजीत सोशियोलॉजी, हाईली रेलिवेंट. नीलम मिश्रा एंथ्रोपोलॉजी, अगेन इट इज रेलिवेंट. देन तनिष्का सोशियोलॉजी. सो यू पीपल प्लीज डोंट मिस एनी ऑफ द ARC क्लासेस. दिस इज माई सिंसियर रिक्वेस्ट. ओके, so now tell me, what do you mean by LDN? I had already asked a question on LDN, land degradation neutrality. I have told you the full form. So can you tell me what do you mean by LDN? फटाफट बताइए, हमारे पास टाइम कम है, हमें बहुत कुछ पढ़ना है आज. देखते हैं कौन बताता है ये आंसर. तो यस जूही, माई इंटरव्यू इज पेंडिंग बिकॉज ऑफ कोरोना. माई इंटरव्यू इज इन लॉकडाउन. ओके, सो या, सो लेट मी चेक. ओके, नव्या इज ऑल्सो हैविंग PBAD. ओके, दैट्स गुड. जितेंद्र इज हैविंग PSIR. सो मोस्ट ऑफ द पीपल ओवर हियर, यू आर हैविंग PBAD, यू आर हैविंग PSIR, यू आर हैविंग सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, इवन ज्योग्राफी ऑप्शनल्स. ऑल ऑफ यू हु आर हैविंग ह्यूमैनिटीज एज ऑप्शनल, सेकेंड ARC इज अ ब्रह्मास्त्र. पीपल डोंट रीड इट, दे डोंट टेक इट सीरियसली एंड देन दे रिग्रेट नॉट क्लियरिंग मेन्स एग्जाम इवन दो दे क्लियर प्रिलिम्स. तो इसीलिए हमारा फोकस है कि अगर आप प्रिलिम्स क्लियर करते हैं तो मेन्स should not be a hurdle because mains is a selection exam, prelims is a elimination exam, isn't it? So isliye this is very very important. So let us come to our slide. Yeah, so this is the slide.
Land degradation neutrality, LDN. So tell me please, what do you mean by LDN? This is question number one of the day. In case you don't know question number one, tell me the difference between alkalinity and salinity. This is question number two. Let me check how many people are answering both the questions and how many people are answering one of the question. Fine, if you don't know LDN, I am giving you an easy question. Tell me the difference between alkalinity and salinity. Fine. So yesterday we were talking about desertification and soil degradation as a form of crisis, which if not controlled, if not nipped in the bud, agar hum log isse early stage pe control nahi karenge, to ye ek disaster ka form le sakta hai. To usi aspect mein humne baat ki thi land degradation ki, isn't it? Then अगर कोई भी लैंड है, अगर वो डिग्रेड करता है, अगर उसका प्रोडक्टिविटी खत्म हो जाता है, ठीक है, तो ग्रेजुअली इट टर्न्स इनटू अ डेजर्ट. दैट इज द पॉइंट. तो इस कॉन्टेक्स्ट में वी हैव अ टर्म दैट इज एलडीएन. टेल मी व्हाट डू यू मीन बाय एलडीएन. देन आल्सो देयर विल बी इंक्रीजिंग एल्कलिनिटी इन सॉइल एंड वाटर लॉगिंग. सो दीज आर सम ऑफ द प्रॉब्लम्स व्हिच लीड्स टू डेजर्टिफिकेशन एंड फर्दर सॉइल डिग्रेडेशन. सो यू विल हैव टू टेल मी. There are twin problems of alkalinity and salinity. This we are doing, this we are discussing. But before that, I want to know, what do you mean by alkalinity and salinity? And water logging, I know, I think you all know that. So Neelam is telling that salinity is salt in water and alkalinity means base in water. Okay, Neelam, got it. Manjeet is telling that increase in salt level in water, salinity. Okay, Manjeet, got your point. Then Navya is telling salinity is the presence of salt. Fine, fine. So okay, in water. Okay, so what is the difference? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, like Neelam ने answer दिया है, that is appropriate answer. It's not incorrect, but it is okay answer. So fine. So let me discuss. We should not waste time. But I think LDN आप लोगों में से किसी ने भी नहीं बताया है, तो कोई बात नहीं है. मैं आपको LDN बताता हूँ और हम लोग उसके बाद salinity और alkalinity में difference देखेंगे. एक simple सा difference. ठीक है. तो this is the slide. So you can focus here. This is important, okay. LDN is important. This is important from both geographical angle, okay, and environmental angle. Fine, both the angle, LDN is important. Now let us look into it, what it is. LDN target setting program, it has been framed by UNCCD. So this is your prelims bit, please focus on it. United Nations, tell me the full form of UNCCD. Okay, this D stands for desertification. This is a hint which has been given to you. So at least tell me the full form of UNCCD. Okay, so the LDN target setting program of UNCCD aims to achieve the SDG target 15.3. Now what does this target 15.3 states? It says that by 2030 we need to combat desertification. This is the first point. Then we need to restore degraded land and soil. This is the second aspect. And the third aspect is that we need to control drought and floods and strive to achieve a land degradation neutral world. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये है कि मान लीजिए अगर गवर्नमेंट के किसी भी एक्टिविटी से किसी एक पार्सल ऑफ लैंड का डिग्रेडेशन होता है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे हम लोग एक इंडस्ट्री सेटअप कर रहे हैं, ठीक है, ये एक इंडस्ट्री है, इस इंडस्ट्री के चलते ये लैंड ऑक्यूपाई हो रहा है, या फिर इस लैंड का जो मान लीजिए जो क्वालिटी है दैट इज़ कॉम्प्रोमाइज्ड और डिग्रेडेशन इज देयर, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, तो कॉरस्पॉन्डिंगली गवर्नमेंट को ये फोकस करना होगा कि इक्विवेलेंट पार्सल ऑफ लैंड वो कहीं पे रिस्टोर कर पाए. ठीक है, कहीं पे अगर वो इक्विवेलेंट पार्सल ऑफ लैंड रिस्टोर कर रही है तो ये जो नेगेटिव इम्पैक्ट था ये काउंटर बैलेंस हो जाएगा इस पॉजिटिव इम्पैक्ट से. देयरफॉर वी हैव गेन्ड न्यूट्रैलिटी, दैट इज लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रैलिटी. दिस इज अ सिंपल एक्सप्लेनेशन इन लेमन टर्म्स और मुझे लगता है कि आप लोग ये समझ गए होंगे. ठीक है, तो चलिए अभी मैं इसको हटाता हूँ, इरेज करता हूँ, है ना. तो अब दिस इज द पॉइंट. सो दिस यू नीड टू रिमेंबर, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. UNCCD, टेल मी द फुल फॉर्म. ओके, किरण हैज टोल्ड दैट यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन टू कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन. यस किरण, इट्स करेक्ट. नव्या हैज टोल्ड यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन टू कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन. यस, बोथ ऑफ यू आर करेक्ट. इवन सुदर्शन इज ऑल्सो करेक्ट. सो फाइन, थैंक्स, थैंक यू गाइज फॉर योर कमेंट. सो दैट इज देयर. नाउ वॉट एक्चुअली अगर हम डेफिनेशन से पढ़ें तो LDN क्या है? LDN है कि अ स्टेट वेयर बाय द अमाउंट एंड क्वालिटी ऑफ लैंड रिसोर्सेज नेसेसरी टू सपोर्ट इकोसिस्टम फंक्शंस एंड सर्विसेज एंड इनहेंस फूड सिक्योरिटी रिमेन्स स्टेबल और इंक्रीजेज विथ स्पेसिफाइड टेम्पोरल एंड स्पेशियल स्केल्स एंड
इकोसिस्टम। तो यहाँ पे जो मेन कीवर्ड है वो दो कीवर्ड है, या तो हमारा लैंड टोटल जो है वो स्टेबल हो, मतलब अगर मान लीजिए 2020 में, अगर 2020 में इंडिया के पास फॉर एग्जाम्पल अगर एक्स एक्स हेक्टेयर ऑफ लैंड है, दैट इज यू नो दैट इज कल्टिवेबल, ओके, और दैट इज यू नो फ्रेंडली फॉर फॉरेस्टेशन, देन 2030 में या तो ये एक्स से ज़्यादा रहे, ठीक है, या फिर एक्स के बराबर रहे, एक्स से कम किसी भी सूरत में नहीं होना चाहिए। और इस टारगेट को अचीव करने के लिए हम लोग के पास कंसेप्ट है LDN का, कि आपको एफोरेस्टेशन करना होगा या फिर आपको लैंड को रिस्टोर करना होगा, उसकी क्वालिटी को इन्हेंस करना होगा, और लैंड का जो यूटिलिटी है एक ह्यूमन बीइंग के लिए या फिर एक इकोसिस्टम के लिए वो यहाँ पे है, ठीक है, फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, उसके बाद इकोसिस्टम को सपोर्ट देता है, इट वर्क्स एज अ टर्जियरी एंड प्राइमरी सपोर्ट सिस्टम। हाउ प्राइमरी? प्राइमरी सपोर्ट सिस्टम कैसे? लैंड लैंड के पास है सॉइल, सॉइल में प्लांट्स आर ग्रोन, इजंट इट, एंड प्लांट जो है फूड चेन जो हमारा होता है, यहाँ पे हम इकोलॉजी पढ़ रहे हैं, जो हमारा फूड चेन होता है, फूड चेन में वी नो दैट देर आर प्राइमरी प्रोड्यूसर्स, इजंट इट, देर आर हर्बीवोर्स आफ्टर दैट, सो दिस प्राइमरी प्रोड्यूसर्स दे आर द फंडामेंटल स्टार्टिंग लिंक ऑफ द फूड चेन, दैट इज वाई लैंड हेयर इज प्लेइंग एज द रोल एज अ प्राइमरी यू नो प्राइमरी फैसिलिटेटर लैंड। उसी तरीके से अगर हम बात करें सेकेंडरी फैसिलिटेटर की, ठीक है, लैंड सेकेंडरी रोल कैसे प्ले करता है, जितना भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ है, ठीक है, मान लीजिए चाहे वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे हो, चाहे वो आपको रिक्रिएशनल पर्पज़ के लिए हो, इज़न्ट इट, चाहे वो आपको इन्वायरमेंटल पर्पज़ के लिए हो, किसी भी पर्पज़ के लिए हो, तो लैंड इज़ एन इम्पॉर्टेंट एसेट, लैंड इज़ एन इम्पॉर्टेंट रिसोर्स, देयरफॉर बोथ प्राइमरी एंड सेकेंडरी फीचर्स आर देयर विच लैंड फैसिलिटेट्स, फाइन, सो दैट इज़ द इम्पॉर्टेंस, सो दिस इज़ डन। नाउ वॉट इज़ द डिफरेंस बिटवीन अल्कलिनिटी एंड सैलिनिटी? सो अल्कलिनिटी क्या है? अगर पी एच, यहाँ पर देखिए हमें टेक्निकल डेफिनेशन देना है, जैसे आई एम टेलिंग यू लाइक नीलम नीलम हैड टोल्ड द आंसर, नीलम योर आंसर इज करेक्ट, इज नो प्रॉब्लम, बट वी नीड टू मैंसन सम कीवर्ड्स, और ये बार बार मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप कभी भी आंसर लिखो तो कुछ कीवर्ड्स खोजते हैं एग्जामिनर, ठीक है। यहाँ पे अगर हम ये मेंशन कर देते हैं कि इफ़ पी एच ऑफ सॉइल इज ग्रेटर देन 7, देन इट कैन बी टर्म्ड एज एन अल्कलीन सॉइल, इजंट इट, और अगर ये पी एच लेस देन 7 होगा तो क्या होगा? एसिडिक होगा, इजंट इट, और अगर इक्वल टू 7 होगा तो दैट विल बी न्यूट्रल। सो दिस इज द डेफिनेशन। अगेन सैलिनिटी, सैलिनिटी में क्या होगा? कंसेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूबल और डिजॉल्व सॉल्ट इन द सॉइल, सो दिस इज ईजी, बट अल्कलिनिटी में आपको ये ध्यान रखना है कि यू मस्ट मेंशन द वर्ड पी एच कंटेंट ऑफ द सॉइल, इट हैज़ टू बी ग्रेटर देन 7, फाइन, सो दिस इज डन। नाउ लेट अस मूव कम बैक टू आवर क्लास, द स्लाइड नंबर 34 आई गेस, जस्ट गिव मी 1 सेकेंड, यस, सो नाउ वी कम हेयर, सो डेजर्टिफिकेशन एंड सॉइल डिग्रेडेशन वी आर डन विद दिस। नाउ दी अनदर प्रॉब्लम इज सी इरोजन, फाइन, सी इरोजन में क्या होता है? द लैंडवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ द शोर लाइन कॉज बाय द फोर्सेज ऑफ वेव्स एंड, ओके जस्ट अ मोमेंट, एंड करेंट्स इज टर्म्ड एज इरोजन, फाइन, सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ सी इरोजन, ओके, सो व्हेन द विंड एंड वेव्स they tend to move the sand from the shore and deposit it somewhere else, then this will be termed as the sea erosion, okay, तो इसके लिए हमारे पास यहाँ पे डायग्राम्स है, हम यहाँ पे डायग्राम्स है और क्लियरली स्ट्रक्चर समझेंगे कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ सी इरोजन, जैसे मान लीजिए एक होता है सी वॉल, एक है गैबियंस, एक है बोल्डर्स, ये जो टर्म्स हैं आप प्लीज़ इन टर्म्स को याद रखना, इन टर्म्स को आप ज्योग्राफी के आंसर्स में, इन्वायरमेंट के आंसर्स में कोट कर सकते हो, एंड इफ यू गेट एनफ टाइम यू कैन ड्रॉ अ सिंपल डायग्राम, फाइन, अ सिंपल रिप्रेजेंटेशनल डायग्राम ये हमें समझने के लिए, ठीक है, दिस इज सी वॉल, ओके, यू कैन सी दिस स्ट्रक्चर, ये जो स्ट्रक्चर है दिस इज सी वॉल, यहाँ पे ये जो शोर है, ये जो सी का वेव्स है, दिस सी वॉल विल प्रिवेंट द एरिया विच लाइज लेफ्ट टू दिस दिस साइड, दिस विल प्रिवेंट देयर इरोजन, दिस विल प्रिवेंट देयर डिसरप्शन बिकॉज ऑफ दिस सी वेव, सो दिस इज सी वॉल, देन गैबियंस, दिस इज गैबियन, वेन वी आर ट्राइंग टू इरेक्ट अ वर्टिकल स्ट्रक्चर, फाइन, टू कॉम्बैट द वेव्स, टू कॉम्बैट द डिसरप्शन कॉज बाई वेव्स, देन दिस कैन बी टर्म्ड एज गैबियंस, ओके, दिस इज गैबियंस,
एंड वेन वी टॉक ऑफ बोल्डर्स, आई थिंक यू माइट बी नोइंग वॉट आर बोल्डर्स, बड़े बड़े चट्टान जो होते हैं, ठीक है, ये जो है दिस इज कॉल्ड बोल्डर्स. सो अगेन यू नो दे एक्ट एज अ बैरियर, बैरियर टूवर्ड्स द स्ट्रॉन्ग विंड्स विच ट्राई टू कट थ्रू इट, एंड ऑल्सो बैरियर टू द वेव्स विच ट्राई टू पियर्स थ्रू दिस. दीज बोल्डर्स एक्ट एज अ बैरियर एंड दे प्रिवेंट द इरोजन, दे प्रिवेंट द डिसरप्शन एंड वाइड स्केल डिस्ट्रक्शन. फाइन, सो दिस इज देयर. नाउ लेट अस कम बैक टू दिस स्लाइड. इन दिस आई हैव गिवेन यू दिस. नाउ लिंक इट विद सीआरजेड नोटिफिकेशन 2018 बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड आईलैंड प्रोटेक्शन जोन नोटिफिकेशन 2019. सो सिंस यू आर हैविंग अ पेन एंड अ नोट पैड, प्लीज राइट ओवर देयर. फाइन, कि ये जो स्लाइड जब आप इसको पढ़ोगे, वेन आई विल अपलोड द पीडीएफ, यू डू नॉट फॉरगेट टू रिसर्च अबाउट दिस, दैट इज सीआरजेड नोटिफिकेशन, कोस्टल रेगुलेशन जोन नोटिफिकेशन ऑफ 2018. सो दिस इज द लिंकेज पार्ट ऑफ आवर एआरसी. फाइन, इसमें क्या हुआ है कि दी नॉर्म्स हैव बीन चेंज बाय सेंट्रल गवर्नमेंट टू बैलेंस इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट, इकोनॉमिक्स एंड डेवलपमेंट, एंड देयरफॉर सम एक्स्ट्रा पावर हैज बीन गिवन टू स्टेट गवर्नमेंट्स. ओके, सो आपको इसका डिटेल पढ़ना है, इसको आप लिख लो. एंड इन माई राज्यसभा टीवी डिबेट क्लास आई विल कवर दिस एज वेल, सीआरजेड नोटिफिकेशन. ओके, देन अगेन आफ्टर दैट वी ऑल्सो हैव आईलैंड प्रोटेक्शन जोन नोटिफिकेशन ऑफ 2019. सो नाउ द पीपल हु आर वॉचिंग, टेल मी, डू यू रिमेंबर एनी ऑफ द प्रोविजन्स ऑफ ईदर सीआरजेड और आईपीजेड? इफ यू रिमेंबर एनी ऑफ द प्रोविजन्स ऑफ सीआरजेड और आईपीजेड, प्लीज मेंशन इन द कमेंट सेक्शन. एंड टू देम हु डज नॉट, हु डोंट नो, यू कैन यू नो एडिशनली रिसर्च इट इन योर नोट पैड एंड कीप इट देयर, और आई विल कवर इट इन राज्यसभा टीवी डिबेट क्लास. फाइन, सो नाउ impact of the event is not always seen immediately and that is generally classified as a long term coastal hazard. ठीक है, तो coastal hazards में क्या होता है कि अब जैसे मान लीजिए सुनामी है, सुनामी वगैरह है, अगर आपको अर्थक्वेक हुआ या फिर डिस्टर्बेंसेस हुए अर्थ के अंडरग्राउंड में, तो सुनामी ट्रिगर होगा. लेकिन और भी अलग अलग जो coastal hazards हैं जो कि एक gradual human activities के चलते slowly disrupt करते हैं, उनको हम लोग long term hazard बोलते हैं, और वो तुरंत visible नहीं होते हैं, ठीक है. एंड दैट इज वाई द चांस टू प्रिवेंट देम इज मिनिमम, बिकॉज वी एट द फर्स्ट प्लेस वी आर नॉट एबल टू कॉम्प्रीहेंड द अपकमिंग डिजास्टर, दैट इज द प्रॉब्लम. ओके, सो दिस इज द फैक्ट विच वी नीड टू रिमेंबर. अबाउट 23% ऑफ इंडियाज मेनलैंड कोस्ट लाइन इज गेटिंग अफेक्टेड बाई इरोजन, 23%. फाइन, प्लीज रिमेंबर दिस फैक्ट. देन दिस वी एक्सप्लेन्ड. नाउ मिनिस्ट्री ऑफ ओशियन डेवलपमेंट हैज अंडरटेकन सेवरल सोर लाइन मैनेजमेंट प्लान प्रोजेक्ट्स. So this is a keyword, that is shore line management plan projects. Fine, so this is a keyword, that is why I have put it in bold, so you can make a note of it and remember it. Okay, then what is the disaster response mechanism in India? So the first is we rely on local communities. The local communities, they have to develop, they have actually developed their own indigenous survival mechanisms. So can you tell me what are some of them? Like, can you give me any one example? For example, आप किसी भी तरीके, जैसे आप बंगाल के बारे में सोचो, ठीक है, या फिर आप उड़ीसा के बारे में सोचो, उनको आप इमेजिन करके ये बताओ कि यहाँ पे जो कोस्ट पे लोग रहते होंगे, ठीक है, तो वो क्या मैकेनिज़म डेवलप किए हैं अपने इंडिजिनस नॉलेज से डिजास्टर को कंट्रोल करने का, ठीक है. देन वी आर, वेन वी गो बैक टू आवर हिस्ट्री, देर इज अ बुक कॉल्ड अर्थशास्त्र. इन द कमेंट सेक्शन टेल मी हु हैज रिटन अर्थशास्त्र, दिस इज अ वेरी इजी क्वेश्चन. फाइन, सो अर्थशास्त्र डिवोटेड अ सेक्शन टू मिटिगेशन मेजर्स टू कॉम्बैट फेमाइंस. आप इमेजिन कर सकते हैं कि अर्थशास्त्र आज से कितने वर्ष पहले, कितने ईयर्स पहले लिखा गया था, और उस टाइम में भी वी हैड सम कोड्स टू कॉम्बैट फेमाइंस, इजंट इट. देन द मॉडर्न मेथड्स ऑफ क्राइसिस मैनेजमेंट बिगैन टू बी अप्लाइड फ्रॉम द लेट 1870s व्हेन द फर्स्ट फेमाइन कमीशन सजेस्टेड फॉर्मुलेशन ऑफ फेमाइन कोड. ठीक है, तो यहाँ पे तीन चीज को याद रखना है. एक तो 1870s में हम लोगों ने स्टार्ट किया था, एक फेमाइन कमीशन का फॉर्मेशन हुआ था, दैट वॉज द फर्स्ट फेमाइन कमीशन विच सजेस्टेड टू डेवलप द फेमाइन कोड, एंड ऑल्सो इस्टेब्लिशमेंट ऑफ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट्स इन द प्रोविंसेस. वाई? सो दैट अगर मान लीजिए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट्स का इस्टेब्लिशमेंट होता है, तो जो भी प्रोड्यूस हो रहे हैं फील्ड्स में बाय द फार्मर्स, दैट प्रोड्यूस कैन बी बेटर मैनेज्ड, द सप्लाई चेन कैन बी बेटर रेगुलेटेड, बेटर कंट्रोल्ड, सो दैट फेमाइंस कैन बी प्रिवेंटेड.
this was this so-called intention, but what was their actual intention we know, isn't it? Whatever famines which took place during the era of British rule, most of them were deliberate, isn't it? We have read in Spectrum Modern India, that is there. Then the community is usually the first responder in case of a crisis or disaster. So again, the community participation, the community involvement, the community empowerment, that all are the keywords which we can relate, and that is why I have put it in bold. Fine. Then field level response on behalf of the government in rural areas is by the nearest police station and the revenue functionary. ठीक है, और हम लोग जब बात करेंगे reforms का, तो हम लोग यहाँ पे वही add करेंगे कि भैया आप यहाँ पे ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, मुखिया, इन लोगों को आप include कीजिए. ठीक है, अब जो है हम लोग केवल जो nearest police station है या फिर nearest revenue functionary है उस पर depend होके काम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास 73rd एंड 74th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया है, पंचायती राज और म्यूनिसपैलिटीज़ के हम लोगों ने एक्ट लाए हैं. तो यहाँ पे हम लोगों को लोकल लेवल पे पावर्स को डिसेंट्रलाइज करना होगा, फंक्शंस को, ड्यूटीज़ को, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को डिसेंट्रलाइज करना होगा. क्यों? क्योंकि जो ग्राउंड रियलिटी है, उस ग्राउंड रियलिटी को ज़्यादा अच्छे तरीके से जो फील्ड लेवल पे फंक्शनरीज हैं, सबसे एंड लेवल पे, लास्ट माइल पे, जो कि हमारे ग्राम पंचायत हो गए, ग्राम सभा हो गया, मुखिया हो गया, या फिर मान लीजिए आप यहाँ पे अगर हम लोग बात करें अर्बन लोकेलिटी की, तो अर्बन एरियाज़ में कौन हो गए? अर्बन एरियाज़ में आपको पार्षद हो गए, इजंट इट? अगर आप लोग जहाँ भी जिस भी शहर से हो, इफ़ देर इज़ अ म्यूनिसपैलिटी, देन देर मस्ट बी अ पार्षद, देर मस्ट बी अ मेयर, इजंट इट? देर मस्ट बी अ मेयर, देर मस्ट बी अ डिप्यूटी मेयर. सो दीज पीपल ऑल्सो नीड टू एक्चुअली brought to forefront, and they have to be supported by the district administration, that is DC, the state government and the central government. Okay, then at present panchayats do not have the capacity. Now this is the word actually which ARC told in 2006. So at that time this was true, but now we are improving. Now also this is true, but still a lot of reforms have been taken place till then. Fine. So the panchayats do not have the capacity to react institutionally in any effective manner, and it is the district administration, that is district collector, okay, which retains the basic responsibility of handling crisis situation, with the collector playing a pivotal role. But the current pandemic has vested more roles and responsibilities to panchayats. Ye jo line hai, this line has been added by me to establish a link, find a link between the current situation and what ARC has to say regarding the सेम. ARC जब अपना रिपोर्ट रिकमेंड किए थे, तो उन्होंने बताया था कि अभी इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटी पंचायत के पास नहीं है, लेकिन अब हम लोग जब बात करें, तो आप लोगों ने पेपर में बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े होंगे जहाँ पे कि जो हमारे DC हैं वो लोग काफ़ी ज़्यादा रिलाई कर रहे हैं पंचायत्स पे, ना, इजंट इट? लाइक इन बिहार, इन झारखंड, इन वेस्ट बंगाल, इन उड़ीसा, इन कर्नाटका, इवन इन आंध्र प्रदेश, इन तेलंगाना, एवरीवेयर दी पंचायत्स, दे आर गिवन मोर रोल्स टू प्ले, दे आर गिवन फंड्स, the funds to, you know, spend at their own discretionary power. So that is there, this is the linkage. Now the things are improving to a certain extent. Fine. Now what about the legal and institutional framework? Let us look into past. Fine. So till independence, the entire crisis management exercise was confined to fighting natural calamities, particularly severe droughts causing famines, isn't it? Kyunki independence se pehle itna sara cheez nahi tha, itne tarike ke jo aaj hamare paas वल्नरेबिलिटीज़ है, वो वल्नरेबिलिटीज़ उस टाइम पे नहीं थे, और जो प्रोमिनेंट थे वो थे फेमाइंस, विच वॉज कॉज्ड बाई ड्रॉट्स. दैट इज़ वाई दी देर वॉज अ वेरी रेस्ट्रिक्टेड अप्रोच, इवन इफ देर वेर सम इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क्स. फाइन, बट विद द ऑनसेट ऑफ ग्रीन रिवोल्यूशन, ग्रीन रिवोल्यूशन हुआ हमें पता है, इजंट इट? देर वेर हाई यील्डिंग वेराइटी सीड्स, एंड ऑल ऑफ अ सडन इंडिया बिकेम सेल्फ सफिशियंट. अगर आपको पता होगा, डू यू नो अबाउट PL 480? प्लीज टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन, एंड let me check the comment section. Kiran is telling that, okay, Chanakya, yes, all of people have given the answer. Hi Ram Kumar, hi, how are you? Good evening Ram. Then okay, people have commented. Bhavna is telling that no restrictions on traditional fishing. Yes Bhavna, you are correct. Yeah, this is a very good example. Actually people, you can quote also that the fishermen community, they are given some discretionary power, you know, to fish, carry on their trade activity or their fishing activity in such a manner so that the ecosystem is also preserved and their economical needs are also
you know, taken care of, rather than government trying to encroach upon them. Similarly, we have the concept of minor forest produce, isn't it? कि जो हमारे tribal people हैं उनको सबसे बेहतर पता है कि nature के साथ harmony बना के कैसे रखना है, isn't it? And that is the concept of minor forest produce. Fine. Then, okay, then चाणक्य, all people have told, भावना, दीपशिका, मंजीत, जितेंद्र, सुदर्शन, नव्या. Then Kiran is telling that building stone block through pebble and mud on sword line through the residents. Yes, Kiran, that is also correct. Then Jayas is telling, sir, this ARC only for humanities students or commerce students can also learn. Jayas, actually this is for all the students. What I told is that if you have the optional as humanities, then you will have an added advantage. Means if any UPSC aspirant is watching these ARC reports, you can be very, very confident that from GS1 to GS4, it will be useful for all these papers. Plus, it will be useful in essay. Fine. So you can just imagine how many marks these all carry. Yehi to main hai pura, isn't it? Ab agar aapka optional bhi aisa hai, jo ki humanities background se hai, then you have more advantage. That is the only point. But if you have any optional, still this is highly relevant because GS1 to GS4 plus essay, all of these, they can be served the purpose through ARC report study. Fine. Then, okay, then Kiran has told emergency shelter to pay, prevent the loss cost. Okay, that is also correct. Fine. So that is there. Then what we were discussing, this famine codes, and I was asking some question. Yeah, I was asking regarding PL480. Have you heard about this? What was this PL480? So हुआ क्या था कि जब ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ उसके बाद वी बिकेम सेल्फ सफिशियंट. फाइन, देन वी स्टॉप्ड द इम्पोर्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर यू नो ग्रेन फ्रॉम US. फाइन, दिस वॉज देयर. तो इससे क्या हुआ कि फेमाइन का जो प्रॉब्लम था, दिस प्रॉब्लम वॉज एलिमिनेटेड. ओके, दिस इज द बैकग्राउंड, दिस इज द इंटरलिंकेज. देन आफ्टर दैट, इसके अलावा देर वॉज वन डेवलपमेंट, दैट इज ड्रॉट प्रोन एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम. प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट, ड्रॉट प्रोन एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, DPAP. तो क्या दो इंस्टेंसेस थे विच हेल्प्ड अस टू फाइट द फेमाइंस. वन वॉज ग्रीन रिवॉल्यूशन, आई एम राइटिंग इन शॉर्ट फॉर्म, दैट इज GR, एंड द सेकेंड वॉज DPAP. फाइन, द सेकेंड वॉज ड्रॉट प्रोन एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम, DPAP. फाइन, तो ये मेन आपको क्रक्स है जो कि याद रखना है. और थर्ड क्या हुआ कि हम लोगों ने एक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 को इनैक्ट किया. दिस इज अगेन अ लीगल एंड institutional framework. This is actually a legal framework, and with this legal framework we also have multiple institutional framework under DMA 2005, which we will discuss in the further slide. Fine. So let me just clear this. Yeah, now Indian constitution has delineated specific roles for the union and state governments, but this is bold, this is to be remembered from both prelims and mains viewpoint. The subject of disaster management does not find mention in any of the three lists in the 7th schedule of the Indian Constitution. Now we will see why this is so. Okay, so अभी क्या है कि क्योंकि जो subject है disaster management का, क्योंकि उसको किसी भी तीन list में specifically mention नहीं किया है, तो आप लोगों ने अगर M. लक्ष्मीकांत का polity पढ़ा होगा तो आप लोगों को ये पता होगा कि there is a something called residuary power. That residuary power resides with center. So that is the thing. A subject not specifically mentioned in any of these lists come under the residuary power of the union under entry 97 of the union list. Fine. But by practice and convention, the primary responsibility for managing disasters rests with the state government. Okay. So please give me a moment. Actually, the electricity has, you know, the power has gone off, so I won't be able to, my face won't be visible, but no problem, we will be continuing our class. Okay, so this is there. Now just give me a moment, I will just switch off the camera. Okay, because the power is not there, please pardon me for that. Give me a moment. Yes, correct. Yeah, it's fine. Yeah, so no problem, we will continue our class. I think weather is deteriorating in Delhi over here. Fine. So now, so this is again now the cause of concern, isn't it? Because the primary responsibility has been given to the state governments to manage the disaster.
isn't it? But currently, also in the corona crisis case, we saw that all the directions, all the instructions are coming from the central government. And then there is a problem of coordination, there is a problem of mismanagement, there is a mismanagement issues arising, isn't it? Like states like West Bengal or Andhra Pradesh or Odisha or Bihar or Kerala, they are telling that the center is not, they are not in sync with the states' guidelines and they are not coordinating properly with the states. So that is the problem. Now, what was the recommendation of NCRCW? So first of all, tell me the full form of NCRCW. In the comment section, tell me what is the full form of NCRCW. And this is in box because this is very, very important. Fine, please pay close attention. Management of disasters and emergencies, natural or man-made, be included in list 3, that is concurrent list of the 7th schedule of Indian Constitution. This was the suggestion of NCRCW. Fine, now let us check whether this suggestion is valid and whether this should actually be done. नाउ द सेकेंड ए आर सी क्या किया, क्योंकि हम लोगों को पता है कि ये जो NCRCW है ना, ये बहुत पहले आया था. इसके बाद सेकेंड फर्स्ट ए आर सी आया पहले, ठीक है. फर्स्ट ए आर सी वॉज कॉन्स्टिट्यूटेड एंड देन आफ्टर दैट सेकेंड ए आर सी वॉज कॉन्स्टिट्यूटेड. सो सेकेंड ए आर सी वंस अगेन वेंट थ्रू दिस रिकमेंडेशन ऑफ NCRCW. नाउ लेट अस चेक इट. सो दिस इज द क्वेश्चन, शुड NCRWC रिकमेंडेशन बी इम्प्लीमेंटेड और further analysis is required. So first we will analyze it further and then we will check whether it should be implemented. So this will be an analytical discussion. Now this slide needs to be paid close attention, okay. Before one examines the issue of whether the subject should appropriately be included, it is necessary to analyze the activities that constitute disaster management. ठीक है, इससे पहले कि हम लोग उसको इंक्लूड करें, हम लोग पहले ये डिफाइन करना होगा कि किन एक्टिविटीज़ को हम डिजास्टर मैनेजमेंट का पार्ट मानते हैं, और फिर हम लोग ये एनालाइज करेंगे कि उनमें से किन एक्टिविटीज़ को ऑलरेडी या तो स्टेट लिस्ट या तो यूनियन लिस्ट में इनलिस्ट किया गया है, ठीक है, ताकि जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है या फिर कॉन्फ्लिक्ट इन टर्म्स ऑफ एक्सरसाइज ऑफ पावर और अब्यूज़ ऑफ अथॉरिटी है, उस चीज़ को हम लोग प्रिवेंट कर सकें, एम्बिग्विटी को प्रिवेंट कर सकें, ठीक है. There are already various entries in 3 lists which deal with some aspect or other of disaster management. Now, what are those? The first is public order and public health. Very, very important. The public order and public health, they are in the state list. This is important from prelims viewpoint as well. Fine. So, please keep this in mind. The public order and public health are in the state list. Important from prelims perspective. Then, entries 14 and 17 in the state list deal with agriculture and water respectively. So what we are getting over here, कि जो हमारा agriculture है और जो water है वो कहाँ पे आता है, वो state list में आता है, ठीक है. तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ये भी prelims के perspective से important है, okay. Then atomic energy and railways, these two are part of the union list, okay. Again this is important from your प्रिलिम्स व्यू पॉइंट. तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि हमारा जो भी एक्टिविटीज़ है दैट कैन बी इम्पैक्टेड और दैट आर इफेक्टेड और दैट कॉम्प्राइज द पार्ट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट, दे आर इन अ इन अ स्टैगर्ड मैनर, दे आर कवर्ड हेयर एंड देयर. कुछ कुछ एक्टिविटीज़ को हम लोग स्टेट लिस्ट में डाले हुए हैं, कुछ कुछ एक्टिविटीज़ को हम लोग कॉन्करेंट लिस्ट में डाले हुए हैं, कुछ कुछ एक्टिविटीज़ को हम लोगों ने यूनियन लिस्ट में डाला हुआ है, ठीक है. इसके अलावा 73rd एंड 74th अमेंडमेंट्स, the civic powers have been delegated to local bodies. So this is the analysis which we have done so far. Fine. Now, due to the cross-cutting nature of activities, what do we mean by cross-cutting nature of activities? Before that, let me check the comment section. So Kiran has told that, okay, hi Arohi, how are you? Good evening Arohi, welcome to the class. I saw your comment late, so pardon me for that. Then okay, Navya has told food for peace. Fine. So yes, Rajib, first of all, good evening and welcome to my class. Yes, Rajib, I have planned to cover all the ARC reports. I will cover complete summary of all the relevant ARC reports and they will be covered every Saturday and Sunday in the marathon class. Okay. So then Kiran has told that PL480 variety of wheat, which US was providing to India, but it was not consumable by the animals. Okay. This has been told by Kiran. Then NCRCW, the National Commission to Review the Working of Constitution,
The correct answer has been given by Kiran, by Navya, and even by Deepsika, and even Sudarshan has given the correct answer. So congratulations, guys. Fine. Now, the first thing is that there are cross-cutting nature of activities, isn't it? अब मान लीजिए जैसे अगर provide करना है food security, तो food security provide करने के लिए हम लोगों को ये पता है कि there is a PDS scheme, है ना? राशन कार्ड चाहिए होता है, PDS है. अब क्या है कि इसमें जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट NFSA, दिस वॉज इनेक्टेड बाय सेंटर. इसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2013 में लाया था. इसके तहत जो भी वल्नरेबल सेक्शंस हैं, जो भी पुअर हैं, गरीब हैं, उनको फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करना है. अब इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे पास आया राशन कार्ड का कॉन्सेप्ट, ठीक है, राशन कार्ड का कॉन्सेप्ट आया, और हमारे पास पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का कॉन्सेप्ट आया. अभी हम लोग यहाँ पे अलग अलग चीज़ों को इंटरलिंक करके पढ़ाई कर रहे हैं, आप इसे समझिएगा, ठीक है. अब आपको ये पता होना चाहिए, या अगर पता नहीं है तो मैं बता रहा हूँ, अलग अलग स्टेट्स ने अपने कन्वीनियंस के हिसाब से राशन कार्ड की जो क्राइटेरिया होती है उसको डिफाइन किया, ठीक है. दिस वॉज गिवन लेफ्ट टू द डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ स्टेट्स टू डिटरमाइन द एलिजिबिलिटी ऑफ द राशन कार्ड होल्डर्स. तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे एक सेंटर ने एक्ट लाया, अब दूसरा चीज स्टेट कर रहा है, ठीक है. तो अब जब माइग्रेंट वर्कर्स को खाना देने का नौबत आया, व्हेन द टाइम केम टू इंश्योर द फूड सिक्योरिटी ऑफ द माइग्रेंट वर्कर्स और द पुअर और द वल्नरेबल, नाउ अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम इज बीइंग फेस्ड. व्हाई? बिकॉज अगेन नाउ द स्टेट्स, इफ दे आर रनिंग आउट ऑफ ग्रेन्स, देन दे नीड टू प्रोक्योर इट फ्रॉम FCI, इजंट इट, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, इससे ग्रेन्स लेना होगा. तो ये किसके ऑर्डर पे काम करती है? ये सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्डर पे काम करती है, इजंट इट. तो यहाँ पे अगर हम एक एक्टिविटी को लें, एक्टिविटी का नाम है फूड सिक्योरिटी, तो इस फूड सिक्योरिटी को अचीव करने के लिए यहाँ पे देखिए आप कैसे अलग अलग गवर्नमेंट इन्वॉल्व है. एक तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट है, एक तरफ स्टेट गवर्नमेंट है, इजंट इट. तो इसका मतलब है कि देर आर क्रॉस कटिंग नेचर ऑफ एक्टिविटीज दैट कॉन्स्टिट्यूट डिजास्टर मैनेजमेंट एंड दी वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल लिंकेजेस. So again, since there are state government, central government, local administration, so these can be termed as a vertical linkage, isn't it? यहाँ पे हो गया center, यहाँ पे हो गया state, यहाँ पे हो गया local government. So this is called vertical linkage. Okay, similarly, we also have horizontal linkage. How? अब मान लीजिए the cooperation is required among different states, isn't it? अब अगर हम दूसरा concept लें, एक second मैं इसे clear करता हूँ, ठीक है. अब यहाँ पे मान लीजिए movement. Free movement, isn't it? Free movement is a right that has been guaranteed by the Constitution of India. But what happens in case of disaster or in case of situation like corona crisis? This free movement is again something which is cross-cutting in nature and which has both vertical and horizontal linkage. How horizontal linkage? Agar maan lijiye main Delhi mein hoon and now I want to move to Bangalore, isn't it? Then the state government of Delhi and the government of Bangalore both need to have a plan, a standard operating procedure as how to handle the interstate movement. So this is called horizontal linkage. Okay, I hope you are understanding the concepts very well. ठीक है, ये concept है, ठीक है. Now, therefore, we need to set up a broad uniform institutional framework at all levels and this is of paramount importance. This is the suggestion which has been given by ARC. So as to remove the ambiguity, ठीक है, और fasten the decision making process, ठीक है. इन सारे चीज़ को हमें अचीव करने के लिए ये सॉल्यूशन ARC ने दिया, ठीक है. दूसरा क्या है, हम लोगों को कॉन्ग्रुएंस एंड कोहरेंस दोनों चीज़ चाहिए, ठीक है, विथ रिगार्ड टू डिविजन ऑफ लेबर एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, कि कौन से गवर्नमेंट फंक्शनरी का क्या स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा. लाइक अगर आप लोगों ने फ्यू डेज पहले न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो देर इज़ दैट द अनअटेंडेड केसेस लाइक अनक्लासीफाइड कोरोना का जो केस आ रहा है उस केस में एक कैटेगरी है, दैट कैटेगरी इज कॉल्ड अनक्लासीफाइड, ठीक है. वो किस स्टेट से बिलोंग कर रहा है वो कोरोना का पेशेंट, वो क्लासीफाई करने में गवर्नमेंट को प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है. तो यहाँ पे वैसे पेशेंट्स या फिर वैसे केसेस का रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा, दैट इज़ द प्रॉब्लम, दैट इज़ द इम्पॉर्टेंस. तो इसीलिए यहाँ पे हम लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को क्लियर कट डिस्ट्रीब्यूट करना है, को डिवाइड करना है, ठीक है. देन दिस कुड बी बेस्ट अचीव इफ द सब्जेक्ट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट इज प्लेस्ड इन द कॉन्करेंट लिस्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. सो दिस इज द सजेशन बाय ARC. वॉट दिस मीन्स दैट जो NC
एनसीआरसी नेशनल कमीशन टू रिव्यू दी वर्किंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, एनसीआरडब्ल्यूसी प्लस एआरसी, ये लोग दोनों एक ही बात बोल रहे हैं, ठीक है। एआरसी ने एनसीआरडब्ल्यूसी के सजेशन को री इन्फोर्स किया है, और री इन्फोर्स करने से पहले उन्होंने एनालिसिस भी किया है, और ये एनालिसिस है जो हम लोगों ने बात किया, ठीक है। नाउ व्हाट आर द रोल ऑफ स्टेट गवर्नमेंट, तो यहाँ पे लाइक नव्या ने बोला था कि रेसिडुअल लिस्ट में डालना है डिजास्टर मैनेजमेंट को। यस नव्या, एक्चुअली हम लोगों को यहाँ पे कम ये लिखना होगा कि वी नीड टू पुट दी डिजास्टर मैनेजमेंट फ्रेमवर्क इन कॉन्करेंट लिस्ट, ओके। देन भावना हैज टोल्ड दैट सेक्शन 33 एंड 34 डील्स विथ एनी डिजास्टर रिलेटेड सिचुएशन, यस ओके इट्स करेक्ट। देन नव्या इज टेलिंग अबाउट वन नेशन वन राशन कार्ड, यस दिस इज द थिंग विच इज नाउ बींग मूटेड विच इज बी लाइक डिस्कस्ड, ओके। देन दीपिका इज टेलिंग वन नेशन वन राशन कार्ड स्कीम, अब किसी भी स्टेट में जाएँ तो भी राशन कार्ड से राशन मिलेगा बीपीएल को, यस दैट इज एक्चुअली टर्म्ड एज पोर्टेबिलिटी, इजंट इट, वी टर्म्ड इट एज पोर्टेबिलिटी, हम लोगों को पोर्टेबल बनाना है, इजंट इट। अगर बिहार का माइग्रेंट वर्कर है तो उसे भी राशन मिलना चाहिए, एंड इन इन दिस टर्म वी कैन इंश्योर फूड सिक्योरिटी इन ट्रू सेंस ऑफ टर्म्स। तो अब लाइट आ गया है, तो जस्ट गिव मी वन मिनट, आई विल टर्न ऑन माई कैमरा, ओके जस्ट गिव मी अ मोमेंट। Yes, so you all can see me now. Fine. So finally, now, तो स्टेट गवर्नमेंट में क्या है, स्टेट गवर्नमेंट में वर्टिकल लेवल पे कौन कौन इन्वॉल्व है। सबसे पहले एक रिलीफ कमिश्नर है, अगर आपके पास नोट पैड है तो आप 1, 2, 3 इसको आप मार्क करके लिख सकते हो, ठीक है। रिलीफ कमिश्नर का क्या काम है, दे आर इन चार्ज ऑफ रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन मेजर्स वर्क्स अंडर द सेक्रेटरी ऑफ द रेवेन्यू डिपार्टमेंट, दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट। जो रिलीफ कमिश्नर है ही विल बी वर्किंग अंडर सेक्रेटरी रेवेन्यू डिपार्टमेंट हु इज अगेन एन आईएएस ऑफिसर, ओके। देन वी हैव अ क्राइसिस मैनेजमेंट कमिटी एट द स्टेट लेवल एज वेल, एंड हु इज द चेयरपर्सन, द चेयरपर्सन इज द चीफ सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट। तो ये 1 हो गया, ये 2 हो गया। तीसरे नंबर पे कौन आते हैं, तीसरे नंबर पे आते हैं हमारे डीसी साहब, जो पोस्ट के लिए हम लोग सबको ही यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और ये एग्जाम लिखेंगे, ठीक है। तो जो डीसी है ही इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द ओवरऑल मैनेजमेंट ऑफ डिजास्टर्स इन द डिस्ट्रिक्ट, दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड स्पेसिफिकली फॉर द पबैट स्टूडेंट्स एज वेल, क्योंकि डीसी जो है ही प्लेज अ पाइवोटल रोल, ठीक है। ये एक ऐसा इंसान है जिसको कि ग्राउंड लेवल पे जो वर्कर्स हैं, जो स्टाफ एजेंसी है, जो लाइन एजेंसी है, सबके साथ कोऑर्डिनेट और कोलैबोरेट करके सारे चीज़ों को हैंडल करना होता है, ठीक है। तो ये तीन फंक्शनरीज आपको स्टेट लेवल पे काफ़ी एक्टिव रोल प्ले करते हुए दिखेंगे, ठीक है। देन दिस डीसी ही हैज़ द अथॉरिटी टू मोबिलाइज द रेस्पॉन्स मशीनरी एंड हैज़ बीन गिवन फाइनेंशियल पावर्स टू ड्रॉ मनी अंडर द प्रोविजंस ऑफ द जनरल फाइनेंशियल रूल्स, ओके। तो देर इज अ जीएफसी जनरल फाइनेंशियल रूल्स विच सेट्स अ ब्रॉड फ्रेमवर्क अंडर विच द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कैन ड्रॉ फंड्स एंड ही कैन यूज दैट फंड्स एट हिज ओन डिस्क्रिशनरी पावर। ही ऑल्सो हैज़ द यू नो पावर टू डिवॉल्व दैट फंड फर्दर टू द ग्राम पंचायत, टू द म्यूनिसपैलिटीज एक्सेट्रा, ओके। देन ऑल डिपार्टमेंट्स ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट इंक्लूडिंग द पुलिस, द फायर सर्विस, द पब्लिक वर्क्स एंड द इरीगेशन, दे वर्क इन अ कोऑर्डिनेटेड मैनर अंडर द लीडरशिप ऑफ कलेक्टर ड्यूरिंग अ डिजास्टर। और ये आप हम लोग सबको दिख भी रहा है इजंट इट, कि अभी हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो हमारे डीएम हैं, जो हमारे डीसी हैं, दे आर एट द फोरफ्रंट ऑफ यू नो फाइटिंग द कोरोना क्राइसिस। नाउ दिस इज अगेन इन बोल्ड, व्हाई, बिकॉज इन मेट्रोपॉलिटन एरियाज द म्यूनिसिपल बॉडी प्लेज अ मेजर रोल, लाइक इन इन मुंबई वी हैव द बीएमसी, इजंट इट, वी हैव द म्यूनिसिपल कमिश्नर्स, इन इन कर्नाटका वी हैव बीबीएमपी, द बीबीएमपी कमिश्नर। तो आप देखना कि जो भी सर्कुलर्स हैं रिगार्डिंग कोरोना, वो जो सर्कुलर है वो सर्कुलर इन एरियाज में, जहाँ पे हमें म्यूनिसिपल बॉडी है, जहाँ पे मेट्रोपॉलिटन एरियाज है, वहाँ पे जो हमारे कमिश्नर्स हैं, म्यूनिसिपल कमिश्नर्स, दे आर यू नो दे आर डिस्चार्जिंग, दे आर रिलीजिंग द ऑर्डर्स, फाइन। एंड इन स्टेट्स लाइक बिहार, झारखंड, यूपी, उड़ीसा, बंगाल, गुजरात, देयर बोथ डीसी और डीएम, ओके, दे वर्क विथ म्यूनिसिपल कमिश्नर, ठीक है, ये लोग साथ में काम करते हैं। और यहाँ पे आपको हो गया एक मेयर, ठीक है। तो यहीं पे कहीं ना कहीं पे हमें प्रॉब्लम क्रिएट होता है, ये हम लोग आगे पढ़ेंगे, क्योंकि ये जो मेयर है ये पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव हो जाता है, यहाँ पे ये जो म्यूनिसिपल कमिश्नर है ये आईएएस है, ठीक है, और यहाँ पे ये जो डीसी है ये फिर से आईएएस है, ठीक है। तो यहाँ पे अब कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आता है, और इन्हीं सारे चीज़ों को हम लोग को रिजॉल्व करना है, ऐसा इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट बनाना है जिससे कि ये जो एम्बिग्विटीज़ है वो
दूर हो सके। ठीक है ना, व्हाट आर द रोल ऑफ यूनियन गवर्नमेंट। इन दिस स्लाइड वी टॉक्ड अबाउट रोल ऑफ स्टेट गवर्नमेंट, नाउ लेट अस टॉक अबाउट द रोल ऑफ यूनियन गवर्नमेंट। ओके, सो बेसिकली यूनियन गवर्नमेंट हैज अ सपोर्टिव रोल। ग्राउंड लेवल पे जितना भी काम करना है वो राज्य सरकार करेगी, और राज्य सरकार को जो बैकअप सपोर्ट है वो केंद्र सरकार देगी इन टर्म्स ऑफ फिजिकल एंड फाइनेंशियल रिसोर्सेज। जब हम फिजिकल की बात करेंगे तो मान लीजिए हो सकता है कि फोर्स प्रोवाइड करना हो, ठीक है, फोर्स प्रोवाइड करना हो, या फिर मान लीजिए टीम ऑफ सेंट्रल डॉक्टर्स प्रोवाइड करना हो, इजंट इट, या फिर मान लीजिए एनडीआरएफ की फोर्स प्रोवाइड करना हो। यहाँ पे ये फोर्स से मतलब है सिक्योरिटी फोर्स, ओके, डोंट कन्फ्यूज इट, दिस इज सिक्योरिटी फोर्स। ठीक है, तो ये सारी चीज़ अगर देना है तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। उसके बाद फाइनेंशियल रिसोर्सेज, लाइक फाइनेंस कमीशन है, उसके थ्रू जो फंड्स जाते हैं। उसके अलावा मान लीजिए आपको देयर इज अ कैलामिटी फंड, इजंट इट, या फिर अभी मान लीजिए पीएम केयर्स फंड आ गया है, ठीक है, या फिर प्राइम मिनिस्टर नेचुरल रिलीफ फंड एक है, वो सारे जो फंड है उनसे जो पैसा जाएगा दैट इज बीइंग डन बाय यूनियन गवर्नमेंट। ओके, PMNRF, आई थिंक दैट इज द नेम ऑफ द फंड एट द सेंट्रल लेवल अपार्ट फ्रॉम पीएम केयर्स। ओके, नाउ द कॉम्प्लीमेंट्री मेजर्स सच एज अर्ली वार्निंग एंड कोऑर्डिनेशन ऑफ एफर्ट्स ऑफ ऑल यूनियन मिनिस्ट्रीज डिपार्टमेंट्स एंड ऑर्गेनाइजेशन, लाइक सेटिंग अप ऑफ द इंस्टीट्यूशनल यू नो कैपेसिटी इन टर्म्स ऑफ IMD, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, देन दिस IMD ऑल्सो कोऑर्डिनेट्स विथ WMO एंड इट ट्राइज टू गेन द बेस्ट प्रैक्टिसेस। टेल मी व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ WMO, टेल मी व्हाट डू यू You know what is the full form of WMO? Now, okay, Deepraj, actually मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, तो जहाँ पे भी आपको समझ में ना आए आप पूछना, मैं हिंदी में भी बताऊँगा, ठीक है। सो विका, हाई विलक्षण, हाउ आर यू, गुड इवनिंग विलक्षण, वेलकम टू द क्लास एंड आई होप यू आर फाइंडिंग द क्लास यूजफुल। देन किरण सर, बट द स्कीम हैज़ बीन पोस्टपोन फॉर द नेक्स्ट ईयर, विच स्कीम किरण, एक्चुअली आई फॉरगॉट, आई सॉ योर मैसेज लेट, which scheme you want you are talking about, you please let me know, fine, so okay I'll use hindi also deep, fine, to ab ye ho gaya, theek hai, to yahan pe uske baad dekhiye, at apex level the cabinet committee on natural calamities reviews the crisis situations and takes response accordingly, ठीक है। और यहाँ पे मैंने आपसे पूछा है कि WMO का फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि हमारा जो IMD है जो नेशनल लेवल पे है, ये IMD WMO के साथ कोऑर्डिनेट करके प्लान्स चॉक आउट करता है और वार्निंग्स, अर्ली वार्निंग्स और मैसेजेस और अलर्ट्स डिसिमिनेट करता है, लोगों तक पहुँचाता है, ठीक है। और सेंटर जो है, सेंटर नेशनल कैलामिटी कंटिजेंसी फंड के माध्यम से स्टेट्स को पैसा लेंड करती है अगर स्टेट के पास काफ़ी पैसा नहीं है, ठीक है। अगर मान लीजिए किसी एक स्टेट के पास किसी भी आपदा या किसी भी विपत्ति या डिजास्टर से लड़ने के लिए अप्रोप्रिएट फंड नहीं है, तो क्या होगा कि जो एक इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट है दैट इज़ कॉल्ड नेशनल कैलामिटी कंटिजेंसी फंड, उस फंड से सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स को लेंड कर सकती है, दैट कैन ईदर बी यू नो इन द फॉर्म ऑफ लोन और इन द फॉर्म ऑफ ग्रांट। ओके, देन देर इज अगेन अ नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी दैट इज NCMC विच इज हेडेड बाय अ कैबिनेट सेक्रेटरी, दिस अरेंजमेंट इज एट सेंट्रल लेवल। अब आप यहाँ पे देखो एक पैरेलल ड्रॉ कर सकते हैं हम लोग, जैसे यहाँ पे सेंट्रल लेवल पे कैबिनेट सेक्रेटरी हेड है, इंस्टीट्यूशन का नाम है नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी, वैसे ही स्टेट पे क्या आएगा, स्टेट पे आएगा स्टेट क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी, एंड हु विल बी दी हेड, हेड विल बी दी चीफ सेक्रेटरी, हेड विल बी दी चीफ सेक्रेटरी ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट। So I hope I am clear. Okay. Then we have the Central Relief Commissioner as we had the State Relief Commissioner, isn't it? यहाँ पे देखिए, यहाँ पर हमें state level पे भी there was a relief commissioner. At center also we have a relief commissioner who is under MHA and he is the chairman of crisis management group. Okay. Now what about MHA? Up this point is important. Okay. Why? Because there is some landmark shift. Till 2001. The Department of Agriculture and Cooperation had the nodal responsibility for managing disaster. Please remember this. But after the Gujarat earthquake, this Gujarat earthquake was a landmark event because इसके बाद काफ़ी changes आए, government का जो है ना अचानक से आँख खुल गया, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि ये जो responsibility पहले Department of Agriculture and Cooperation पे था, ठीक है, regarding you know the control of the disasters, that was now given to Ministry of होम अफेयर्स।
That is why this point is important. I have put a star mark. Okay, now let us look into this table. This table is important from prelims perspective. अभी इतने सारे disasters इंडिया में हो रहे हैं, कोरोना अलग कोहराम मचाया हुआ है, फिर आप ये देख लो कि लोकस्ट अटैक भी है, उत्तराखंड का फॉरेस्ट फायर भी है, हम लोगों ने कल भी बात किया था, वाइजैक गैस लीक भी हुआ, मतलब अ लॉट ऑफ डिजास्टर्स आर टेकिंग प्लेस इन लास्ट 2 to 3 to 4 years. तो उन चीज़ों को देखते हुए दिस टेबल इज इम्पॉर्टेंट. फटाफट देखते हैं, नेचुरल और मैनमेड डिजास्टर MHA, ठीक है. ड्रॉट्स जो है दैट रिसाइड्स विथ मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर. एयर एक्सीडेंट्स इट रिसाइड्स विथ मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन. रेलवे एक्सीडेंट्स इट रेलवेज. केमिकल डिजास्टर्स मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट. यहाँ पे आप गड़बड़ कर सकते हो, यहाँ पे आप मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स सोच सकते हो, तो प्लीज़ इस चीज़ को आप ध्यान रखना. बाकी तो सारा इजी है. एक ये चीज़ है जिसको ध्यान में रखना है, और एक ये केमिकल डिजास्टर, ठीक है. बायोलॉजिकल मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड नॉट बायोटेक्नोलॉजी. साइन फाइन, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है. देन न्यूक्लियर एक्सीडेंट्स डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी. तो हो गया, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं. ये डायग्राम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. जो भी लीगल और इंस्टीट्यूशनल, मतलब बेसिकली द इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क, वो सारा कुछ इस डायग्राम में समराइज किया गया है, ठीक है. यहाँ पे है यूनियन गवर्नमेंट, यहाँ पे है स्टेट गवर्नमेंट, और यहाँ पे है डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, एंड दिस इज थ्री टीयर हायरार्की. नाउ दिस इज वन डायग्राम एंड दिस इज सेकेंड डायग्राम. तो दिस पर्टिकुलर अरेंजमेंट वॉज देयर बिफोर द इनैक्टमेंट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 2005. प्लीज़ पीपल मेक अ नोट ऑफ दिस. ये डायग्राम पहले के लिए है, ठीक है. 2005 से पहले कुछ ऐसा अरेंजमेंट हुआ करता था, ठीक है. लेकिन 2005 के बाद दिस इज़ दी अरेंजमेंट, दिस इज़ दी सिंप्लीफाइड अरेंजमेंट. तो हम लोग इस पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, हम लोग इसको पढ़ेंगे. और हम लोगों को अपने मेन्स कैंसर में भी अगर डायग्राम बनाने का टाइम मिलता है तो इसी डायग्राम को बनाना है. ये दोनों डायग्राम मैंने इसीलिए इंक्लूड किया है ताकि हम लोग डिफरेंसेस को पॉइंट आउट कर सकें, ठीक है. यहाँ पे क्या है, यूनियन कैबिनेट इज देयर, उसके नीचे कैबिनेट कमेटी, उसके नीचे एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स. देन वी हैव नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी. देन वी हैव दिस CMG, दैट इज मॉनिटरिंग क्राइसिस मॉनिटरिंग ग्रुप और मैनेजमेंट ग्रुप. देन दे ऑल आर अंडर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स एक्सेप्ट ड्रॉट विच इज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर. एंड वी ऑल्सो हैव अ सेंट्रल रिलीफ कमिश्नर. Fine. So, hi Vidya, how are you Vidya? Vidya, welcome to the class and good evening. Thank you that you watched my first class and I hope that was very good. That is why you are again here. So, Vidya is told that WMO stands for World Meteorological Organization. Yes, Vidya, it's correct. Even Kiran has given the answer, Navya has given, Deepsika has given. All of you, you are correct. Then, Navya is telling that it is not postponed. I think it may be enforced in 2020. What you all are talking about? Okay, one nation, one ration card. Okay, fine. Yes, it will be implemented by 2021. Okay, then because target was 2020 only, but that is not achievable. Now Vidya, okay, Atithi, hi Atithi, how are you? Atithi, good evening and welcome to the class. I hope you all are finding it very, very, you know, enthralling and absorbing. So we are discussing this. We discussed the union part. Now we are discussing the state part. And in case अगर आप लोगों को ये लगे कि मैं कहीं पे फास्ट जा रहा हूँ तो आप मुझे बता सकते हो कमेंट सेक्शन में. आई विल स्लो डाउन एंड आई विल री एक्सप्लेन द टफ पार्ट. ओके, बट इन जनरल आई विल ट्राई टू बी अ लिटिल फास्ट बिकॉज वी हैव टू कवर अ लॉट. ओके, नाउ स्टेट में क्या है, अगेन सेम अरेंजमेंट. कैबिनेट कमेटी, देखिए दोनों तरफ में है. यहाँ पे मिनिस्टर है, यहाँ पे एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ मिनिस्टर है, तो मोर और लेस वही चीज़ है, ठीक है. और यहाँ पे एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ मिनिस्टर और NCMC, इन दोनों के बीच में जो कोऑर्डिनेशन बनाता है वो है कैबिनेट सेक्रेटरी, ठीक है. और यहाँ पे वही काम कौन कर रहा है, चीफ सेक्रेटरी. चीफ सेक्रेटरी का प्रॉब्लम और ज़्यादा होता है, क्यों, क्योंकि इसे इधर भी मिनिस्टर्स और रिलीफ कमिश्नर्स के बीच में कोऑर्डिनेशन बनाना है, साथ में इसे सेंट्रल एजेंसीज के ऑर्डर को भी एग्जीक्यूट करना है, और स्टेट लाइन डिपार्टमेंट्स जो भी इनपुट देंगे उनको भी प्रोसेस करके एक प्लान चॉकआउट करना है. दैट इज़ वाई इन ड्यूरिंग डिजास्टर्स द रोल ऑफ चीफ सेक्रेटरी बिकम्स मोर इम्पॉर्टेंट एंड ही हैज़ मोर फंक्शंस एंड मोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज एट हिज डिस्पोजल व्हेन कंपेयर टू हिज काउंटर पार्ट दैट इज कैबिनेट सेक्रेटरी एट द सेंटर. ओके, नाउ व्हाट हैपेंस इन डिस्ट्रिक्ट. इन डिस्ट्रिक्ट वी हैव द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर दैट इज DC बाबू एट द हेल्म ऑफ ऑल अफेयर्स एंड ऑल द डिपार्टमेंट्स, बी इट द पंचायत्स, द हेल्थ डिपार्टमेंट, द इरीगेशन डिपार्टमेंट, द फॉरेस्ट, द PWD, द एग्रीकल्चर, ये सारे लोग रिपोर्ट करेंगे DC बाबू को, ठीक है.
तो ये जो है, अब ये चेंज कब आया, ये चेंज 2005 के बाद आया। इसमें क्या हुआ, इसमें भी हम लोग थ्री टीयर स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहे हैं, पर ये आप देख सकते हैं कि दिस इज़ अ बिट सिंप्लीफाइड, इजेंट इट। और यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल बैलेंस और वर्टिकल बैलेंस दोनों को प्रोपोर्शनेटली मेंटेन किया जा रहा है, इजेंट इट। आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे हायरार्की कुछ ज़्यादा ही है, इजेंट इट। आपको बहुत कम हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन दिख रहा होगा, ये जो हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन ये लैकिंग है, यहाँ पे वर्टिकल पैरामीटर्स फॉलो हो रहे हैं। पर यहाँ पे आप देखो, थिंग्स आर मोर हॉरिजॉन्टल, इजेंट इट। ये देखिए, ये हॉरिजॉन्टल है, ये यहाँ पे आपको सेम लेवल पे काम कर रहे हैं, ये लोग दोनों भी कोऑर्डिनेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे फिर ये देखिए, ये हॉरिजॉन्टल है, ये हॉरिजॉन्टल कवरेज है। तो इसीलिए ये जो प्रोटोकॉल है, दैट इज़ मोर सिंप्लीफाइड, दिस इज़ मोर कोऑर्डिनेटेड अप्रोच। थ्री टीयर मैकेनिज्म, नो प्रॉब्लम। एट यूनियन वी हैव एम एच ए, एन डी एम ए इज़ देयर, एम डी एम ए रिपोर्ट्स टू एम एच ए, एन डी एम ए ऑल्सो गिव्स गाइडलाइंस टू एन ई सी, दैट इज नेशनल एग्जीक्यूटिव कमिटी, विच विल कंप्राइज द सेक्रेटरीज ऑफ ऑल द रेलेवेंट मिनिस्ट्रीज विच आर इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट। ओके, देन जब हम लोग बात करते हैं स्टेट गवर्नमेंट की, और यहाँ पे एम एच ए के अंदर दो है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट एन आई डी एम एंड एन डी आर एफ, दैट इज नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स। ओके, देन वी कम टू स्टेट गवर्नमेंट, यहाँ पे देर आर डी एम डी, दैट इज डिस्ट्रिक्ट, दैट इज डी एम डी फुल फॉर्म आई एम नॉट रिकलेक्टिंग राइट नाउ, आई विल टेल यू लेटर, और इफ एनी वन कैन प्लीज सर्च द फुल फॉर्म ऑफ डी एम डी, आई एम जस्ट इट्स स्किपिंग माई माइंड राइट नाउ। ओके, सो स्टेट लेवल पे देर आर डी एम डीज, देन यहाँ पे आपको सिमिलरली वी हैव स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी एस डी एम ए, जैसे यहाँ पे एन डी एम ए है, और ये लोग सिमिलरली स्टेट एग्जीक्यूटिव कमिटी है जो कि इसे रिपोर्ट करती है, और ये जो स्टेट एग्जीक्यूटिव कमेटी है इसमें सारे सेक्रेटरीज ऑल मिनिस्ट्रीज के दे विल बी दी रिप्रेजेंटेटिव्स। देन दिस एस डी एम ए फर्दर गिव्स ऑर्डर्स टू डी डी एम ए, एंड हेयर वी हैव द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, एंड इनके अंदर में कौन कौन है, इनके अंदर में पंचायत है और यहाँ पे म्यूनिसिपैलिटी है, ठीक है। तो ये जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर दिस हैज़ बीन प्रपोज्ड आफ्टर डी एम ए ऑफ 2005। ओके, देन वॉट आर सम ऑफ द स्कीम्स विच आर इन प्लेस, सो द स्कीम्स फॉर फाइनेंसिंग एक्सपेंडिचर ऑन रिलीफ इन द वेक ऑफ नेचुरल कैलामिटीज आर गवर्न बाई द रिकमेंडेशंस ऑफ द फाइनेंस कमीशन। सो दिस पॉइंट इज इम्पॉर्टेंट, फाइन। द रिकमेंडेशंस ऑफ द फाइनेंस कमीशन के अकॉर्डिंगली ही जो भी डिसबर्सर्स होते हैं फंड्स के, वो होते हैं, ठीक है। देन अंडर द एग्जिस्टिंग स्कीम ईच स्टेट हैज़ द कैलामिटी रिलीफ फंड सी आर एफ, फाइन, विच इज एडमिनिस्टर्ड बाई द स्टेट लेवल कमेटी विच इज हेडेड बाई चीफ सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों को दो चीज़ ध्यान रखना है, कैलामिटी रिलीफ फंड है, और इस फंड के जो मेन कर्ता धर्ता हैं वो हैं हमारे चीफ सेक्रेटरी स्टेट के, ठीक है। नाउ एनालिसिस ऑफ द डी एम ए 2005, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू एनालाइज वेदर आवर डी एम ए ऑफ 2005 इज सफिशियंट और इट नीड्स अ रिवैम्प, इट नीड्स अ रीस्ट्रक्चरिंग, फाइन। सो इट कंसनट्रेट्स वेरी कॉम्प्रिहेंसिव पावर एंड फंक्शंस एट द नेशनल लेवल फॉर डीलिंग विद डिजास्टर, दिस इज द फर्स्ट प्रॉब्लम, सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। वाइल वी नो दैट इन ऑर्डर टू टैकल एनी ऑफ द डिजास्टर वी नीड टू डी सेंट्रलाइज द पावर, पर यहाँ पे क्या हो रहा है, उसका उल्टा हो रहा है, ठीक है। दूसरा क्या है, एन डी एम ए हैज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर नॉट ओनली लेइंग डाउन पॉलिसीज प्लान्स एंड गाइडलाइंस बट ऑल्सो हैज एग्जीक्यूटिव फंक्शंस फॉर इंश्योरिंग टाइमली एंड इफेक्टिव रिस्पॉन्स टू डिजास्टर्स। तो यहाँ पे अगेन देयर इज एन एक्सटेंसिव कंसनट्रेशन ऑफ पावर। तो इन दोनों पॉइंट्स का इसीलिए हमारे पास सिग्निफिकेंस है। पहला तो दिस इज अगेन अ सेंट्रलाइजिंग एक्ट विच इज एंटीथेटिकल टू द कॉन्सेप्ट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट विच फोकसेज ऑन डिसेंट्रलाइजेशन। आई होप यू आर गेटिंग माई पॉइंट, दिस इज द क्रिटिसिज्म। ओके, पहला क्रिटिसिज्म ये है, दूसरा क्या है, देयर इज कंसनट्रेशन ऑफ पावर। ओके, चाहे वो एग्जीक्यूटिव पावर हो, चाहे वो पॉलिसी मेकिंग पावर हो, चाहे वो लेजिस्लेटिव पावर हो, या फिर गाइडलाइंस प्रोवाइड करने का पावर हो, वो कंसंट्रेटेड है एनडीएमए के पास। नाउ व्हाट आर द प्रॉब्लम्स दैट आर पॉइंटेड बाय सेकंड एआरसी इन डीएमए 2005, फाइन। सो द डीएमए एक्ट इन विसाजेस अ यूनिफाइड स्ट्रक्चर ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट, दिस इज द प्रॉब्लम विच हैज़ बीन पॉइंटेड आउट बाय एआरसी, यूनिफाइड स्ट्रक्चर। नाउ लेट अस सी the integration of this institutional structure with the existing constitutional, legal and administrative framework of the country may
however, pose several problems. Now let us look into this, that what are the several problems which can be posed by this. So under the act, the NDMA and the NEC, matlab ki National Executive Committee or National Disaster Management Authority. Theek hai? Okay. So Bhavna is telling what is the difference in both. Bhavna, regarding what is the question, can you please tell me what are you referring to? Then I would be better able to tell you what is the difference in both. What do you mean by both? Please tell me, I'll answer you. And now it is raining heavily over here, so there might be some background noise, so please bear with that. Okay, so now the NDMA and NEC will not only approve the national plans and plans of the respective UTs or departments and ministries, they will also lay down guidelines for the state authorities, coordinate the enforcement and implementation of these policies and plans for disaster management and ensure timely responses. So यहाँ पे क्या हो रहा है कि सारा काम, चाहे वो पॉलिसी बनाने से लेकर के, गाइडलाइंस बनाने से लेकर के उसको एग्जीक्यूट करवाना, सारा इंस्ट्रक्शन जो है दैट इज फॉलोइंग अ टॉप डाउन अप्रोच, इजंट इट? टॉप डाउन अप्रोच, स्ट्रिक्ट कमांड एंड कंट्रोल हायरार्की फॉलो कर रहा है. यही एक प्रॉब्लम है. क्यों? क्योंकि ये सारे फंक्शंस ट्रेडिशनली वेर परफॉर्म्ड बाई स्टेट गवर्नमेंट्स. तो कहीं ना कहीं पे आप, अगर आप मान लीजिए दिल्ली में केंद्र में जो गवर्नमेंट है, क्या वहाँ पे जो पॉलिसी फ्रेम्स हो रहे हैं, आर दे अवेयर ऑफ द ग्राउंड रियलिटी दैट इज बीइंग फेस्ड बाय अ पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट और अ पर्टिकुलर विलेज ऑफ अ पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट इन अ पर्टिकुलर स्टेट? दैट इज द प्रॉब्लम. यही पूरा का पूरा बहस है कि आपको सारा जो फंक्शंस और जो पावर है वो ग्राउंड लेवल पे देना होगा, डिसेंट्रलाइज करना होगा, पर वो चीज़ यहाँ पे है नहीं. दैट इज द प्रॉब्लम. Okay, so Bhavna is telling that, okay, it's clear. Okay, Bhavna, that's good. Now, what in fact is however needed is further empowerment and delegation to the front-end functionaries. This is what we are talking. This is what we try to suggest, and even second ARC is suggesting the same. That is, aap power apne hold se chhod karke, let it percolate down. Let the front-end functionaries be getting that power. Fine. So, when... Moreover, in any crisis situation, the expeditious and appropriate response is the essence, and the field functionaries, the state government and the line departments and ministries of the union government, being aware of the field situation, would be in the best position to provide timely and effective response if they are fully authorized to do so, isn't it? तो हम लोगों को जितने भी field level पे काम कर रहे हैं, चाहे वो पंचायत हो, चाहे वो आपको मुखिया हो, चाहे वो आपको municipal commissioner हो, चाहे वो mayor हो, उन लोगों को हम लोगों को पावर देना है, क्योंकि उन लोगों को ज़्यादा पता है कि क्या वर्क करेगा, क्या वर्क नहीं करेगा. ओके, सो यू आर टॉकिंग अबाउट द डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 2005 डायग्राम्स. ओके ओके, फाइन फाइन, सो इट्स ओके. नाउ, सो इवन द इंटरनेशनल प्रैक्टिस, यहाँ पे हम लोग एक एग्जाम्पल ले रहे हैं जापान का. हम लोगों को पता है कि जापान एक ऐसा कंट्री है जो कि मतलब डिजास्टर के बाद सबसे रैपिडली, रैपिड पेस के साथ अपने आप को रीडेवलप किया, इजंट इट? तो वहाँ पे भी जो है, the overall structure for planning and response is vested to the local governments. तो ये example आप quote कर सकते हो, और हम लोग ये लिख सकते हैं कि इसी तरीके से इंडिया में भी जो हमारा 73rd और 74th amendment act आया था, उसमें हम लोगों ने decentralize किया था, तो उसी तरीके से DMA का भी जो power है उन लोगों को देना चाहिए. ठीक है? Now this is a box which has been lifted from the second ARC report. This is what? This denotes the roles and functions of National Disaster Management Organization, that is NDMO. Fine. So इनका main scope क्या है? इनका main scope है coordination का, अलग अलग national agencies या फिर organizations के बीच में एक coordination को establish करना. ठीक है? Now what is the role? That is to provide a coherent approach to disaster management across all phases, from preparedness and mitigation to response and recovery. To provide a common framework to remove all the ambiguities, allocate responsibilities clearly so that action लेने में या फिर decision को implement करने में time का delay ना हो. ठीक है? Then provide a framework for coordinated response. Now this NDMO is not intended to, please keep this in mind, fine, this NDMO is not intended to duplicate the normal government, fine. So इसको बस एक फैसिलिटेटिंग एजेंसी और एक लिंक एजेंसी के तरीके से काम करना है.
ठीक है, दे नीड टू फैसिलिटेट, दिस इज देयर फर्स्ट मैंडेट, एंड दे नीड टू एक्ट एज लिंक एजेंसी, दिस इज देयर सेकेंड मैंडेट. फाइन, एंड दे शुड नॉट बी एक्टिंग एज अ गवर्निंग बॉडी, दे शुड नॉट ट्राई टू एक्ट एज अ गवर्नमेंट. फाइन, एंड दे कैन नॉट एक्ट इंडिपेंडेंटली ऑफ गवर्नमेंट. फाइन, ये लोग जो भी सजेशंस देंगे, जो भी काम करेंगे, गवर्नमेंट के नॉड के साथ, गवर्नमेंट के कंसेंसस के साथ, ठीक है. एंड दे शुड नॉट ट्राई टू कंट्रोल अदर एजेंसीज. फाइन, दीज आर द थ्री थिंग्स विच दे शुड नॉट डू. फाइन, नाउ व्हाट आर द रिकमेंडेशंस. सो द डीएमए एक्ट 2005, इट नीड्स टू बी अमेंडेड. फाइन, टू ब्रिंग द फॉलोइंग फीचर्स. नाउ दिस इज अ श्योर शॉट, लाइक दिस इज अ, आप समझ सकते हो कि ये एक आंसर ही है, ठीक है, ये एक मेंस का जीएस का आंसर हो गया, ठीक है. व्हाट आर द रिकमेंडेशंस यू सजेस्ट टू इम्प्रूव द डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 2005. सो द डिजास्टर और क्राइसिस मैनेजमेंट शुड कंटिन्यू टू बी द प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट्स, एंड द यूनियन गवर्नमेंट शुड प्ले अ सपोर्टिव रोल. ये पहला सजेशन है. दूसरा क्या है, द एक्ट शुड प्रोवाइड कैटेगराइजेशन ऑफ डिजास्टर्स, दैट इज लोकल, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल लेवल, एंड दिस कैटेगराइजेशन अलॉन्ग विथ इंटेंसिटी ऑफ ईच टाइप ऑफ डिजास्टर विल हेल्प इन डिटरमाइनिंग द लेवल ऑफ अथॉरिटी प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबल फॉर डीलिंग विद द डिजास्टर एज वेल एज द स्केल ऑफ रिस्पॉन्स एंड रिलीफ. डिटेल्ड गाइडलाइंस मे बी स्टिपुलेटेड बाई द एनडीएमए ऑन दिस सब्जेक्ट. तो इसका पूरा एसेंस ये है कि आप जो भी डिजास्टर है उनको प्रॉपरली कैटेगराइज करो, उनको क्लासीफाई करो, और अकॉर्डिंगली जो अथॉरिटीज हैं उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी बांट दो. अगर लोकल लेवल पे है तो लोकल अथॉरिटीज हैंडल करें, अगर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है तो डीसी हैंडल करे, अगर स्टेट लेवल पे है तो स्टेट गवर्नमेंट इंटरफेयर करे, ठीक है. देन द फंक्शंस ऑफ एनडीएमए अथॉरिटी शुड बी टू रिकमेंड पॉलिसीज, टू ले डाउन गाइडलाइंस फॉर प्रिपरेशन ऑफ डिफरेंट डिजास्टर्स मैनेजमेंट प्लान्स एंड एसओपी, दैट इज स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, टू प्रमोट एंड ऑर्गेनाइज वल्नरेबिलिटी स्टडीज, रिसर्च एंड इवेल्यूएशन. तो जहाँ तक बात है हमारा एनडीएमए का, तो एनडीएमए एक बड़ा भाई, एक मेंटोर की तरह काम करे, ना कि एक इंटरवेंशनिस्ट की तरह काम करे, ठीक है. दैट इज द पॉइंट, दैट इज द एसेंस. नाउ द फर्दर इज दैट टू एडवाइज ऑन पैरामीटर्स ऑफ कैटेगराइजेशन एंड ऑन डिक्लेरेशन ऑफ नेशनल एंड स्टेट लेवल डिजास्टर्स. देन एक्चुअली दीज पॉइंट्स इसमें कुछ एक्सप्लेन नहीं करना है, इसमें बेसिकली हम लोगों को याद करना है. तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा फास्ट जा रहा हूँ, ठीक है. To develop expertise and knowledge in the field of crisis management and disseminate to the field, to develop and organize training and capacity building. So these are some of the keywords. Training पर ध्यान दे, capacity building पर ध्यान दे, उसके बाद dissemination of knowledge, expertise development, isn't it? These are the points. ठीक है. Then to deploy specialized manpower and machinery in support of local or state governments where it is required. To advise on constitution and use of disaster management funds and to give recommendations on all matters relating to the crisis or disaster management to the government. तो जो भी है यहाँ पे NDMA का जो है, that is more of a role of a facilitator, role of a enabler, role of a recommending role, then knowledge dissemination role, information coalition, information processing, capacity building, training, ये सारे जो roles हैं, ये roles NDMA को देना चाहिए basically. ठीक है. देन द टास्क ऑफ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मिटिगेशन और प्रिवेंशन एंड रिस्पॉन्स मेजर्स मे बी लेफ्ट टू द स्टेट गवर्नमेंट्स एंड डिस्ट्रिक्ट एंड लोकल अथॉरिटीज, ठीक है, विद द लाइन मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लेइंग अ सपोर्टिव रोल. अगेन द सेम रिइटरेशन, एंड द लॉ शुड कास्ट अ ड्यूटी ऑन एवरी पब्लिक फंक्शनरी टू प्रॉम्प्टली इन्फॉर्म द कंसर्न अथॉरिटी अबाउट एनी क्राइसिस इफ ही और शी फील्स दैट सच अथॉरिटी डज नॉट हैव such information. Fine, this is done. Then the law should create a uniform structure at apex level to handle all crises. Such a structure may be headed by prime minister. National level पे आप एक homogeneous structure बनाओ, एक uniform structure बनाओ, जिसको कि हमारे जो PM है वो head करें, और state level पे वही चीज CM करें, ठीक है. Then at the administrative level, the structure is appropriately headed by the cabinet secretary and the chief secretary at state level. ठीक है, जो हमारा cabinet secretary है ये central level पे administrative angles को head करे, जो हमारा chief secretary है ये state level पे administrative angles को head करे. That is the point. Now,
The law should make provisions for stringent punishment for misutilization of funds meant for crisis or disaster management. Now, this is such a good suggestion which has been given by, if this is implemented, just imagine ki kitna bhala hoga hamare desh ka, isn't it? Abhi bhi ye problems aa rahe hain ki, you know, even in terms of the corona crisis, as we know that there is a concept of institutional quarantine. तो हो क्या रहा है कि इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन में अगर गवर्नमेंट एक आपको कोरोना पेशेंट के लिए या फिर जो क्वारंटाइन में अगर उनके लिए 2500 रुपीज़ रिलीज कर रही है, अगेन दे आर दी यू नो दी स्टेट मशीनरीज और दी पीपल इन्वॉल्व्ड, दे आर ट्राइंग टू डू दी करप्शन. सो दोज थिंग्स हैव टू बी यू नो अवॉइडेड एंड बेटर अकाउंटेबिलिटी रिगार्डिंग दी यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स हैव टू बी सिक्योर्ड. फाइन, देन the role of local government that has to be brought to the forefront. Fine. Now, the National Executive Committee, as it has been stipulated under the DMA, need not be constituted, and the NCMC should continue to be the apex coordination body. Very, very important. Fine. I will put a double star on this. ठीक है, क्योंकि ये एक ऐसा चीज है जो कि अलग है, मतलब जो आपको याद रखना होगा. क्या याद रखना होगा कि जो नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी है इसको बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा एआरसी ने बताया. और एआरसी ने बोला कि आपका जो एनसीएमसी है जो पहले से एग्जिस्ट कर रहा है, इसेंट इट. चलिए यहाँ पे हम लोग इस डायग्राम पे आते हैं. यहाँ पे आप देखिए, एक सेकंड, गिव मी अ मोमेंट, वेयर इज द डायग्राम? यस, हेयर इज दिस डायग्राम. यहाँ पे आपको ये देखिए, इसेंट इट, 2001 में, मतलब कि सॉरी 2005 से पहले जो आर्किटेक्चर था उसमें हमारे पास नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी था. ये दिस इज देयर, इजंट इट? तो सेकंड एआरसी ने बोला है कि आप इसको रहने दो, आप इसको मत लेके आओ. यहाँ पे हमने नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी, यस, ये जो है, ठीक है, बोला कि इसका ज़रूरत नहीं है, दिस इज़ नॉट रिक्वायर्ड. फाइन, यू बेटर लेट दिस एनसीएमसी फंक्शन फुली. सो आई होप यू आर क्लियर. फाइन, so this is the recommendation and that is very very important, this you need to remember. Fine, so this point is important, 9 number. If you have a notepad, you please mark this, this is important. Fine, now, and again at the state level, existing coordination mechanism under the chief secretary should continue. No need to again form a state level, you know, state economic committee. No need to form NEC, let NCMC be there. Fine, then what are the institutional framework? Now, what are the new institutional arrangements? तो जैसा कि हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया था कि गुजरात अर्थक्वेक, द गुजरात अर्थक्वेक वॉज अ टिपिंग पॉइंट. इट ओपेंड द आईज ऑफ द गवर्नमेंट दैट येस, हम लोगों को कुछ चेंजेस लाने होंगे अपने डिजास्टर कंट्रोल मैकेनिज्म में. तो वहाँ पर क्या हुआ था कि आफ्टर गुजरात अर्थक्वेक, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टुक इम्पॉर्टेंट पॉलिसी डिसीजन और मेजर्स फॉर रीवैम्पिंग द डिजास्टर मैनेजमेंट सिस्टम इन द कंट्री. Okay, thank you Vidya, you have noted it. I think, I hope all other people have also noted it. So now, तो यहाँ पे ये तीन points important है, ठीक है. ये पहला जो change आया था, हम लोगों ने discuss किया कि जो disaster management है that was moved from Ministry of Agriculture to Ministry of Home Affairs. Okay, this is important. Then the second, Ministry of Agriculture retains the responsibility for droughts, pest attacks and hailstorms. This is the second point. तो अब अगर हम लोगों को इसको इंटरलिंक करना है, तो जो लोकस्ट अटैक है, लोकस्ट अटैक को कंट्रोल करने के लिए कौन सा मिनिस्ट्री एकदम अपफ्रंट जिम्मेदार है? दैट इज़ मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर. ठीक है, लोकस्ट अटैक को हैंडल करने के लिए जो मतलब लीगली रिस्पॉन्सिबल है वो है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर. ठीक है, देन स्टेट गवर्नमेंट्स वेर एडवाइज्ड टू रिकॉग्नाइज देयर रिलीफ एंड रिहैबिलिटेशन डिपार्टमेंट इन टू अ सेपरेट डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट. तो यहाँ पे ज़्यादा फोकस है कि आप जो इंस्टीट्यूशन है उसको स्टेट लेवल पे मजबूत बनाइए, उसको स्टेट लेवल पे स्ट्रांग बनाइए. और मजबूत कैसे बनाएंगे? एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन क्रिएट कीजिए जो कि स्पेसिफिकली डिजास्टर मैनेजमेंट को डील करे. ठीक है, नाउ व्हाट वाज द फोर्थ पॉइंट? द स्टेट गवर्नमेंट्स वेर फर्दर एडवाइज्ड टू कंस्टिट्यूट SDMA, दैट इज स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ स्टेट चीफ मिनिस्टर्स एंड DDMA अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ DC. ये हमको लगता है आप लोगों को ध्यान रहेगा, SDMA, ठीक है, SDMA अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ CM, DDMA
डीडीएम में अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ डीसी और डीएम, ठीक है। सिमिलरली एनडीएम में अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ पीएम, पीएम सीएम डीएम, ओके, पीएम सीएम डीएम, एंड एनडीएम में एसडीएम में डीडीएम में, ठीक है। नाउ एनडीआरएफ, देन इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स एंड एनआईडीएम, दीज वेयर सेटअप अंडर द डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, ठीक है। ये ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ा कि ये सारे इंस्टीट्यूशंस सेटअप हुए थे, ठीक है। देन बेसिक्स ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट टू बी इंट्रोड्यूस्ड इन स्कूल एजुकेशन एंड डिजास्टर रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजीज टू बी इंट्रोड्यूस्ड इन इंजीनियरिंग एंड आर्किटेक्चर कोर्सेज एंड एमरजेंसी हेल्थ मैनेजमेंट टू बी इंट्रोड्यूस्ड इन मेडिकल एंड नर्सिंग एजुकेशन। तो अब आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताओ कि आप लोगों में से कौन, कितने आप लोगों ने अपने स्कूल में पढ़ा था कि मतलब अगर अर्थक्वेक आए तो हम लोगों को या तो मतलब एक ओपन स्पेस में आ जाना चाहिए या फिर टेबल के अंदर ऐसे मतलब लाइक दिस वी नीड टू गो एंड हाइड इन द कॉर्नर ऑफ अ टेबल। डू यू रिमेंबर यू वुड हैव रेड दिस थिंग्स इन योर करिकुलम इन योर 10th और 9th? टेल मी हाउ मेनी ऑफ यू रिमेंबर दैट यू हैव रेड दिस। सो दिस इज द पार्ट दैट वॉज रिकमेंडेड बाई द ARC, फाइन। देन अ कम्युनिटी बेस्ड डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट प्रोग्राम टू बी लॉन्च इन मल्टी हजार डिस्ट्रिक्ट थ्रू आउट द कंट्री, अगेन द फोकस इज ऑन कम्युनिटी बेस्ड रिजिलियंस बिल्डिंग, रिजिलियंस डेवलपमेंट, ओके। नाउ रिकमेंडेशन ऑन इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क, ओके, नाउ फाइन। सो देर इज नो नीड फॉर सेपरेट मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट एट द नेशनल और द स्टेट लेवल। The NCMC can continue to be the apex coordination body, done, both of them are covered. Then at state level, the existing coordination mechanism under the chief secretary may continue, covered. Notwithstanding the establishment of NDRF, the role of armed forces, particularly the army, उसको हम लोग कभी भी neglect नहीं कर सकते हैं, it should be retained. और इसीलिए अभी भी हम लोगों को पता है कि अगर कोरोना के चलते अगर आउट ऑफ कंट्रोल होता है सिचुएशन तो जो हमारे DC साहब हैं, जो हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, वो लोग आर्मी का यूज़ कर सकती है, आर्मी का हेल्प ले सकती है। ओके, नव्या हैज़ रेड, किरण हैज़ ऑल्सो रेड, सुदर्शन हैज़ रेड, ओके, दीपसिका स्टेलिंग यस सर बिल्कुल पढ़ाया गया है, सही बात है। मयूरी स्टेलिंग दैट यस सर, जूही यस सर ऑल्सो नीडेड टू रस आउटसाइड, यस जूही करेक्ट, यस। तो सारे लोगों ने पढ़ा है, ठीक है, तो ये चीज़ है। उसके बाद नाउ रिकमेंडेशंस रिगार्डिंग रोल ऑफ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, नाउ दे आर दी फर्स्ट रेस्पॉन्डर्स, इजंट इट। सो दी स्टेट गवर्नमेंट्स मे एग्जामिन द नीड टू इनकॉर्पोरेट प्रोविजन्स इन द स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट लॉ एंड ऑल्सो द स्टेट लॉस गवर्निंग लोकल बॉडीज टू प्रोवाइड फॉर अ वेल डिफाइंड रोल टू द म्युनिसिपल बॉडीज एंड पंचायत राज इंस्टीट्यूशंस, इजंट इट। अभी क्या होता है, अभी अगर मान लीजिए कोई भी प्रॉब्लम आया, कोई भी डिजास्टर हुआ, तो बेचारे जो हमारे पंचायत के मुखिया हैं या जो मान लीजिए हमारे म्यूनिसिपल बॉडीज़ के म्यूनिसिपल कमिश्नर्स हैं, वो लोग डायरेक्शन का वेट करते हैं कि भाई जब हमें कोई आदेश आएगा, व्हेन वी विल गेट सम डायरेक्शन फ्रॉम आवर DC और फ्रॉम आवर स्टेट गवर्नमेंट, देन वी विल टेक दी एक्शन। पर यहाँ पे बोला जा रहा है कि वैसा नहीं होना चाहिए, देर शुड बी अ प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन वेयर द क्लियरली डिफाइंड रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ द म्यूनिसिपल बॉडीज एंड पंचायत शुड बी इन प्लेस, ओके। देन द रिकमेंडेशंस रिगार्डिंग क्राइसिस मैनेजमेंट सेटअप फॉर मेट्रोपॉलिटन सिटीज, यहाँ पे हम लोगों ने बात किया लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के बारे में, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे मेट्रोपॉलिटन सिटीज के बारे में। इन लार्जर सिटीज से विथ पॉपुलेशन एक्सीडिंग 2.5 मिलियन, ये उस टाइम का बात है, अभी हम लोग इसको अपने हिसाब से एग्जाम्पल दे के बता सकते हैं। इंटेंट ये है कि जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है वहाँ पे द मेयर असिस्टेड बाय द कमिश्नर ऑफ द म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन एंड द पुलिस कमिश्नर शुड बी डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल फॉर क्राइसिस मैनेजमेंट एंड दे शुड नॉट डिपेंड ऑन द कमांड एंड इंस्ट्रक्शंस ऑफ द DC और द स्टेट ऑफिसर्स, ओके। नाउ इन ऑर्डर टू टैकल वाटर क्राइसिस द सेकेंड ARC हैज रिकमेंडेड दैट लेट अस ब्रिंग वाटर एट द सेंटर स्टेज ऑफ पॉलिसी डोमेन, फाइन। सो essential policy integration between long and short term measures to achieve disaster avoidance, creation of legal and institutional framework for managing floods in interstate rivers. Now tell me what is the article of the constitution which deals with interstate river water disputes, okay. My question is, in the comment section tell me what is the article in the constitution that deals with interstate river water disputes, fine. Now using powers under entry 56 in the union list, a law may be enacted to set up mechanism for collection of data
managing flow in rivers and release of water from reservoirs so as to prevent disasters with interstate ramifications, isn't it? अब मान लीजिए कोई एक स्टेट है, अगर दो स्टेट्स एक अपस्ट्रीम पे है और एक डाउनस्ट्रीम पे है, जैसे हम लोगों ने देखा था कर्नाटका और तमिलनाडु, ये लोग आपस में लड़ाई कर रहे थे रिगार्डिंग द रिलीज ऑफ वाटर ऑफ द रिवर कावेरी, ठीक है, कावेरी डिस्प्यूट हो गया, या फिर इस तरह का कोई भी जो इंटर स्टेट रिवर वाटर डिस्प्यूट्स हैं वो क्यों होते हैं, क्योंकि एक स्टेट हो सकता है आपको मतलब डाउनस्ट्रीम में हो, एक स्टेट अपस्ट्रीम में हो, तो जो डाउनस्ट्रीम वाला स्टेट है वो बोलेगा कि मतलब फ्लडिंग का प्रॉब्लम हो सकता है, अपस्ट्रीम वाले को रिवर का पानी चाहिए इरीगेशन के लिए, वाटर क्राइसिस को अवॉइड करने के लिए, तो यहाँ पे इस तरीके का एक मैकेनिज्म बनाना होगा ताकि दोनों स्टेट जो है वो सिंक में काम कर सके, एक सिंक्रोनाइजेशन में काम कर सके, और जो रिवर है अकॉर्डिंगली उसका वाटर को मैनेज किया जाए, जैसे कि कल हम लोगों ने पढ़ा था दैट इज़ देर वॉज अ इंटीग्रेटेड वाटर सेट मैनेजमेंट प्रोग्राम और इंटीग्रेटेड वाटर सेट डेवलपमेंट प्रोग्राम। सिमिलरली वी नीड टू फोकस ऑन मैनेजिंग द फ्लो ऑफ द रिवर्स सो दैट दीज प्रॉब्लम्स डू नॉट टेक प्लेस। ओके, सो आर्टिकल 262 एंड वॉट इज आर्टिकल 263? ओके किरण, आर्टिकल 262 एंड वॉट इज आर्टिकल 263? सो नाउ वाटर सप्लाई इन अर्बन एंड रूरल, soil conservation and watershed development, this we already talked. So these are to be some of the steps which we need to take. Now recommendations regarding professionalization of disaster management. Okay, iske liye kya kya recommendations hai? So disaster management as a body of knowledge should be introduced as a subject in management and public administration. The UGC may initiate the process to see how best this can be implemented in selected universities. This is the first recommendation to professionalize the disaster management as an area of expertise. Fine. Now, the possibility of bilateral agreements with foreign governments and international institutions dealing with different aspects of disaster management for exchange of experiences and learning from their documentation and research efforts may be explored. अगर हम simple layman के terms में समझें तो international collaboration, industry, academia, research collaboration, ठीक है? Then the third point is this NIDM may continue as an autonomous body and function as the apex professional institution in disaster management. In addition to research and studies, the institution needs to engage itself in documenting, disseminating global and national best practices and in developing planning, training and evacuation methodologies. ठीक है, तो ये सारा जो काम है, इन सारे चीज का जिम्मेदारी जो है that should be taken by NIDM. Fine. Then we need to enunciate a policy which emphasizes risk reduction. ठीक है, we need to emphasize a such a policy. Fine. Then there is need to have a national policy on disaster management. This is very very important. Fine. Please make a note of it. We need a national policy on disaster management. We don't have a national policy though we have a legal framework in place. Fine. The policy must address all issues not included in legislation, that is DMA 2005, like disaster management needs to be professionalized, risk management needs to be an inherent component, then all efforts to be based on hazard and vulnerability analysis. Jo area jitna zyada vulnerable hai us pe utna focused, utna targeted aur utna micro level intervention ki zarurat hai, theek hai. Then the communities and local governments to be made aware of the hazards and vulnerabilities and to be involved in formulating disaster management plans. So Deepshika is telling that article 263 deals with interstate council. Okay, thank you. Then Navya is telling provisions with respect to an interstate council. Okay, fine. Vidya has also told that 263 is for interstate council. Fine. So Bhavna, Deepshika, Navya, Kiran, all of you have given answer as article 262 for interstate river water disputes and 263 is for interstate council. Fine. So now effective implementation of land use laws, building bylaws, safety laws and environment laws, in sare cheezon ko bhi hum log jo policy layenge, that is policy on disaster management, usme include karna hai. To ye panch cheez aapko dhyan mein rakhna hai kyunki abhi fir se corona ke baad jo opposition hai wo baat kar rahe hain ki kyon na ab national policy on disaster management frame kiya jaye. तो अगर ऐसा कुछ आएगा तो हम लोगों को बताना है कि उस पॉलिसी में क्या क्या होना चाहिए, और ये सारी चीज़ें इसलिए होना चाहिए क्योंकि जो हमारा डीएमए 2005 है उसमें नहीं है. ठीक है, सो यहाँ पे हम लोग एक केस स्टडी देखेंगे
मुंबई फ्लड्स 2005 का, ठीक है। द लिमिटेशंस ऑफ द वेदर प्रिडिक्शन एंड अर्ली वार्निंग सिस्टम वेयर एक्सपोज्ड, ओके। दिस इज द फर्स्ट पॉइंट रिगार्डिंग द केस स्टडी। द सेकेंड पॉइंट इज दैट वाइल अनप्रेसिडेंटेड रेनफॉल वॉज द मेन रीजन फॉर द मुंबई फ्लड इन 2005, मेजर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स वेयर अनप्लान्ड अर्बन डेवलपमेंट। और अगर आपको, अगर हम लोग यहाँ पे लिंक बनाएं, तो आपने पेपर में पढ़ा होगा कि जो हमारा स्मार्ट सिटीज मिशन है, स्मार्ट सिटीज, ठीक है, आयरोनिकली जो हेल्थ है, एक्सपेंडिचर ऑन हेल्थ, हेल्थ इंफ्रा पे बहुत ही कम कंट्रीब्यूशन है स्मार्ट सिटीज प्रोजेक्ट में। जो बजट एलोकेशन है इन द हेल्थ केयर सेक्टर, दैट इज वेरी वेरी लेस। सो दैट इज द लिंक। सिमिलरली द प्रॉब्लम विच वॉज देयर विच कॉज्ड द मुंबई फ्लड्स ऑफ 2005, देयर वॉज द अनप्लान्ड अर्बन डेवलपमेंट। फाइन, तो आप मान लीजिए अभी भी अगर हम स्मार्ट सिटीज डेवलप कर रहे हैं एंड वी आर नॉट फोकसिंग ऑन हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, अगेन वी वॉन्ट बी रिसिलियंट टू द एपिडेमिक अटैक्स लाइक कोरोना वायरस इन फ्यूचर ऑल्सो। दैट इज द प्रॉब्लम। सो इन कंप्लीट डिसरिगार्ड ऑफ द डेलिकेट इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी ऑफ द एरिया, सच एज कोर्स ऑफ मीठी रिवर diverted for expansion of airport runway, then the drainage system was clogged by solid wastes, the DM plan was not updated and community was not involved in planning process. So these are some of the problems which aggravated the Mumbai floods of 2005. Similarly, we can frame a case study on Kerala floods of 2018. Now a question is for you, what were some of the cause of Kerala floods? Can you tell me what are some of the cause which led to Kerala floods of 2018? Mention in the comment section. And you might be remembering, I will give you a hint. After this Kerala floods, there was a lot of discussion about the Kasturi Rangan report. Fine. Kasturi Rangan report pe काफी चर्चा हुआ था पेपर में काफी बार। ये जो सर है इनका जो रिकमेंडेशंस था दैट वाज डिस्कस्ड, ओके। एंड देयर वाज वन मोर कमिटी विच वाज बिफोर कस्तूरी रंगन, आई एम नॉट रिमेंबरिंग द नेम राइट नाउ, सो इफ यू रिमेंबर द नेम यू कैन प्लीज कमेंट इन द कमेंट सेक्शन व्हाट वाज द नेम। सो देयर वाज टू कमिटीज विच वेयर बीइंग हेविली डिस्कस्ड आफ्टर द केरला फ्लड्स। सो नाउ रिकमेंडेशंस रिगार्डिंग असेसमेंट ऑफ रिस्क, दैट इज हजार्ड एंड वल्नरेबिलिटी एनालिसिस। सो this hazard and vulnerability analysis, they should be made an essential component of all mitigation plans. This is the first point. The second is priority should be given to seismic microzonation of vulnerable major cities. As I already discussed, we need to focus on microzonation efforts, theek hai na? Now, and urban agglomerations in a scale of 1:1000 in zones 5 and zones 4, we will look into this, what are these zones, okay. Then a GIS, that is geographical information system tools, should be used to integrate spatial data as well as non-spatial data on a common platform, okay. So the second question for you is, what do you mean by spatial data? Give me example and give me some examples of non-spatial data. Fine, this is question number 2 to be answered in the comment section. Give me some examples of spatial data and give me some examples of non-spatial data. Fine. Then scientific, technological and research organizations such as NRSA, ISRO, NIC, GSI and NIDM should be brought on a common platform by NDMA for developing a sound information base. This was again the recommendation. Okay, so Jitendra has told that there was deforestation in Western Ghats. Yes, Jitendra, that is correct. There was deforestation and there was indiscriminate coming up of industries, isn't it? Even when the Kasturi Rangan committee, they had recommended that the ecologically sensitive zones was earmarked. But that definition was, you know, overlooked by the government and unabated exploitation of the coastal landforms or, you know, the industrial works or tourism or economic activities that they were carried on, and finally that led to the worst impact because of Kerala floods of 2018. Fine. So now tell me, this is the question number 2, give me examples of spatial data and give me examples of non-spatial data. Now recommendations regarding generating awareness about risk. Fine.
So the first is, we need to use tools of social marketing. What is this social marketing? Social marketing, or recently we have this social media marketing. Okay. सोशल मार्केटिंग क्या है? जब हम किसी भी चीज़ को, चाहे वो मान लीजिए गवर्नमेंट का इनिशिएटिव हो, अगर उसको हम प्रमोट करते हैं, फॉर एग्जांपल बाय विद द हेल्प ऑफ फ्लेक्स, विद द हेल्प ऑफ पोस्टर्स, विद द हेल्प ऑफ बैनर्स, ओके बैनर्स, विद द हेल्प ऑफ रेडियो एड्स, टीवी एड्स, है ना, ये सारी चीज़ जो है, दिस इज अ सोशल मार्केटिंग टूल. देन सोशल मीडिया मार्केटिंग विद द हेल्प ऑफ फेसबुक, विद द हेल्प ऑफ व्हाट्सएप, विद द हेल्प ऑफ इंस्टा, विद द हेल्प ऑफ यूट्यूब. फाइन, दैट इज द थिंग. तो यहाँ पे हम लोग एक और चीज ऐड भी कर सकते हैं, वी नीड बोथ सोशल मार्केटिंग एज वेल एज सोशल मीडिया मार्केटिंग. ओके, आई होप यू आर गेटिंग द इंटरलिंकेज. फाइन, नाउ अ रिस्पॉन्सिबल मीडिया विच इज ऑल्सो वेल इन्फॉर्म्ड अबाउट ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ डिजास्टर इज अ वेरी पावरफुल टूल फॉर सेंसिटाइजिंग पीपल. सो वी अगेन नीड टू डिपेंड ऑन मीडिया फॉर प्रॉपर डिसमिनेशन ऑफ नॉलेज, एंड नॉट लाइक करेंट मीडिया जो कि एक खबर को लेके 5 दिन तक पेपर में या फिर 5 दिन तक टीवी में चलाएंगे. और आप लोगों को बहुत अच्छे से मालूम होगा, जैसे आजकल हमारे मीडिया, दी वे दे आर यू नो पोर्ट्रेइंग दी कोरोना केस, और दी वे दे आर ट्राइंग टू क्रिएट फियर और ट्राइंग टू सेंसेशनलाइज सम न्यूज. सो दैट हैज़ टू बी अवॉइडेड, एंड मीडिया हैज़ टू बी मोर रेस्पॉन्सिबल, मोर सेंसिटिव. फाइन, फॉर एक्यूरेट रिपोर्टिंग, फॉर फैक्ट फाइंडिंग, फॉर फैक्ट चेकिंग. फाइन, देन details of past accidents and disasters and lessons learned should be documented and kept in a public domain so that more and more people can research with that and come up with fruitful insights. Okay, now recommendations regarding preparation of disaster management plans. So prepare the plans based on hazard and vulnerability analysis, the first point. Then the district disaster management plan, it needs to have two components. The first is long-term mitigation and the second is emergency response plan. Fine. So people have commented. So Bhavna is telling that okay, Vishal points. Okay, Vishal, कौन से point को explain करना है आप मुझे बताओ. Actually यहाँ पे मैंने जो भी points है ना, ये हम लोगों ने already discuss किया है, तो इसीलिए I was going fast. Okay, because we have already discussed these points. Still you tell me what you want to be explained. I'll tell you. I'll again explain it. Bhavna is telling that spatial data is like scalar or vector data. Okay, that is a very smart answer. Then Vishal is telling spatial data is example petroleum exploration. Yes, that is correct. Then Bhavna is again telling non-spatial data includes a person's height, mass. Yes, that is correct. That is actually, Bhavna, demographic data, isn't it? Then Navya is telling roadmap is an example for spatial data. Okay, that is also correct. Roadmap is there, or forest mapping is there, or river mapping is there, topography is there, isn't it? Those are the example of spatial data. And non-spatial data, as told by Bhavna, is demographic details. And Vishal is also correct. Then Vishal, please tell me what point you wanted me to explain, because as far as I, like we are discussing, we have already explained, I have already explained these points. Therefore, I am not focusing it on it, and whatever is required, I will definitely explain that. Don't worry. Okay, then. Yes, Jitender, you are also correct. Your comment is also correct. So, by the way, I have also mentioned them in my footnotes. So, let us once check. Yeah. Yes. So, here we go. Fine. Spatial data, topography, hydrology, land use, land cover, settlement pattern, and built structure. These are the examples of spatial data. What about non-spatial data? Demography, socio-economic conditions, and infrastructure. Fine. These are non-spatial data. Okay. So let us come back to our slide. Just give me a moment. Now I will have to search which was the slide we were doing. So yeah, this was the slide. This we have done. Now, annual plans should be culled out of long-term development enforcement plans. This is again a point which is to be noted. Why I have put it in bold? क्योंकि हमारे यहाँ पे problem क्या है कि long term strategy बहुत सारा है, पर होता क्या है कि हम लोग एक calibrated approach नहीं ले पाते हैं. ठीक है, एक कहावत आप लोगों ने सुना होगा कि every drop contributes, isn't it? बूंद बूंद से घड़ा भरता है. This is a quote in Hindi. Fine, or every single step counts. So that has to be actually be the approach.
आप लॉन्ग टर्म विजन रख रहे हैं, दैट इज वेरी गुड फ्रॉम स्ट्रेटेजिक व्यू पॉइंट, बट वॉट अबाउट द प्रैग्मेटिक अप्रोच? तो प्रैग्मेटिक अप्रोच लाने के लिए हम लोगों को एनुअल प्लान्स निकालने होंगे, ठीक है? अगर एक 20 ईयर प्लान बनाए हैं आप, तो आपको हर एक ईयर का माइलस्टोन डिसाइड करना है और माइलस्टोन के हिसाब से अपने टारगेट को अचीव करना है. दिस इज द रिकमेंडेशन. फाइन. देन फॉर इंश्योरिंग क्वालिटी ऑफ ऑन साइट एंड ऑफ साइट इमरजेंसी प्लान्स लाइक फॉर हैजार्डस यूनिट्स लाइक द वाइजैक केस, द प्रोफेशनल एक्सपर्टिस अवेलेबल बोथ इन इंडस्ट्री एंड इन इन्फोर्समेंट एजेंसीज सच एज द फैक्ट्री इंस्पेक्ट्रेट्स शुड बी इम्प्रूव्ड. ओके, दीज आर द रिकमेंडेशंस टू अवॉइड इंडस्ट्रियल डिजास्टर्स. फाइन. देन ऑल क्राइसिस और डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान्स शुड बी टेस्टेड पीरियोडिकली थ्रू मॉक ड्रिल्स सो दैट द ऑफिसर्स और द यू नो द फोर्सेज दे आर ऑलवेज ऑन देयर टो एंड दे आर एवर रेडी टू रेस्पॉन्स रैपिडली. फाइन. सो विशाल, ओके ओके विशाल, फाइन, थैंक यू. नाउ जितेंद्र इज टेलिंग दैट स्पेशियल रिलेटेड टू प्लेसेज लाइक वेदर फोरकास्ट नॉन स्पेशियल टेम्परेचर फोरकास्ट. नो जितेंद्र, दैट इज नॉट करेक्ट एक्चुअली. सो आई ऑलरेडी एक्सप्लेन दैट. सो आई होप नाउ यू आर गेटिंग वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन स्पेशियल एंड नॉन स्पेशियल. ओके. सो नाउ द इन्वायरमेंट मैनेजमेंट शुड बी मेड एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ ऑल डेवलपमेंट एंड डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान्स एंड दैट इज वाई वी ट्राई टू tell the NGOs or the civil society organizations, they always, you know, they have the only grievance ki bhai koi bhi agar aap development project la rahe ho to environment protection ko ek inherent component rakho aur wahan pe hi concept aata hai EIA ka. Tell me what is the full form of EIA. All of you must be knowing this is very very easy question and this is the linkage, isn't it? Agar hum log har ek project ka EIA karte hain तो ऑटोमेटिकली वी विल बी एबल टू इंप्लीमेंट दिस रिकमेंडेशन ऑफ ARC. फाइन. नाउ रिगार्डिंग अर्ली वार्निंग सिस्टम्स, द ऑब्जेक्टिव ऑफ एन अर्ली वार्निंग सिस्टम इज टू अलर्ट द कम्युनिटी ऑफ एनी इंपेंडिंग हैजार्ड सो दैट दे कैन टेक प्रिवेंटिव मेजर्स. कोई भी डिजास्टर आने से पहले अगर हम लोगों को अवेयर कर देते हैं और उसके बाद लोग प्रिवेंटिव मेजर्स या फिर एडमिनिस्ट्रेशन प्रिवेंटिव मेजर्स ले पाती है, देन द पर्पस ऑफ अर्ली वार्निंग सिस्टम इज सर्व्ड. फाइन. सो दीज आर दी फोर कॉम्पोनेंट्स ऑफ अर्ली वार्निंग सिस्टम. प्लीज लुक इन टू दिस. ऐसे ही अगर एग्जाम में आए तो आप फ्लो चार्ट से एक्सप्लेन करोगे, दैट विल बी वेरी वेरी गुड. सेंसिंग दी प्री कर्जर्स, दिस इज दी फर्स्ट पॉइंट. अब यहाँ पे एक्सप्लेन करना है, आई विल डेफिनेटली एक्सप्लेन. मतलब प्री कर्जर्स मतलब क्या क्या लक्षण है, मतलब क्या क्या सिम्टम्स हैं जो कि ये रिवील करेंगे कि भाई तूफान आने वाला है. अब मान लीजिए तूफान आना है तो क्या होगा, लो प्रेशर हो जाएगा, इजंट इट? ह्यूमिडिटी में चेंजेस आएंगे. तो अकॉर्डिंगली जो प्रीकर्सर्स हैं, जो कि वेरिएबल्स हैं जिनको यू नो एनालाइज करके दे कैन प्रेडिक्ट कि हाँ भाई डिजास्टर आने वाला है इन केस ऑफ सुनामी और इन केस ऑफ अर्थक्वेक और इन केस ऑफ साइक्लोन, दैट इज कॉल्ड सेंसिंग द प्रीकर्सर. देन ट्रांसमिशन ऑफ रॉ डेटा, द डेटा विच इज कलेक्टेड थ्रू द डिवाइसेस, थ्रू द वेदर फोरकास्टिंग डिवाइसेस विच आर प्लेस्ड एट द स्ट्रेटेजिक लोकेशंस बाय IMD, द डेटा वहाँ से ट्रांसमिट करके एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में भेजना है. That is the third step. That is process those data and after processing एक meaningful information निकाला जाए जो कि accurate हो और exact हो, और उसके बाद उस information को warning के form में हम लोग disseminate करेंगे जो हमारे stakeholders हैं, जो कि decision लेंगे, जो कि fight करेंगे disaster को, उन तक हमें warning पहुँचाना है. जैसे red alert हो गया, orange alert हो गया, isn't it? तो ये सारे चीज़. तो दिस इज दी फोर स्टेप्स. सेंस द प्रीकर्सर, ट्रांसमिट रॉ डेटा, प्रोसेस दैट डेटा इनटू मीनिंगफुल डेटा एंड फाइनली डिसिमिनेट द वार्निंग. फाइन. नाउ व्हाट आर द रिकमेंडेशंस ऑफ सेकेंड ARC टू बिल्ड कम्युनिटी रेजिलियंस? ऑब्वियस चीज है, लोकेशन स्पेसिफिक ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, दिस इज द फर्स्ट पॉइंट. ठीक है, क्योंकि मान लीजिए जो नॉर्मल लैंड है और जो एक हिली लैंड है, अगर हिल एरिया पे कोई प्रॉब्लम, कोई डिजास्टर आ रहा है, चाहे वो मान लीजिए एवलांच हो, चाहे वो लैंडस्लाइड हो, तो उसको टैकल करने का देयर हैज टू बी अ डिफरेंट ट्रेनिंग मैकेनिज्म व्हेन कंपेयर टू द फ्लड इन अ फील्ड और इन अ लो लाइंग एरिया. तो अकॉर्डिंगली देयर शुड बी लोकेशन स्पेसिफिक ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉर द कम्युनिटी टू बी एग्जीक्यूटेड थ्रू द पंचायत. फाइन. देन द क्राइसिस मैनेजमेंट अवेयरनेस नीड्स टू बी मेन स्ट्रीम्ड इन स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इट, नो नीड टू डिस्कस अगेन. सो यस, विद्यासागर हैज टोल्ड एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट, करेक्ट. दीपसिका EIA करेक्ट. नव्या हैज गिवन द आंसर. सुदर्शनन हैज गिवन द आंसर. फाइन, थैंक यू गाइज. नाउ सॉरी, थैंक यू गाइज एंड गर्ल्स. ओके. नाउ
recommendations regarding research and use of knowledge. So this also we have already discussed, isn't it, that NIDM. So develop methodologies for effective dissemination of knowledge. Then disaster management plans should attempt to integrate traditional knowledge available with the communities. Community ka jo traditional knowledge hai, that is for example TKDL, traditional knowledge digital library, इन टाइप के चीज़ों को हमें यूज़ करना है, दोनों को फ्यूज़ करना है, जो मॉडर्न नॉलेज है वो और इंडिजिनस पीपल का, इंडिजिनस कम्युनिटी का जो लोकल और ट्रेडिशनल नॉलेज है वो, दोनों को जब हम लोग क्लब करेंगे तो हम लोग एक बेटर और एक फुल प्रूफ डिजास्टर कंट्रोल प्लान फॉर्म कर सकते हैं. ठीक है. देन NIDM शुड कोऑर्डिनेट विथ रिसर्च इंस्टीट्यूशंस. ऑलरेडी डिस्कस दिस पॉइंट, नो नीड टू डिस्कस अगेन. नाउ दिस इज द लेसन विच हैव बीन लर्न फ्रॉम सुनामी. फाइन. इसमें क्या है, ऑल्दो द स्टेट गवर्नमेंट्स रिस्पॉन्स वॉज क्विक, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर नीडेड टू डेवलप टू मिनिमाइज रिस्पॉन्स टाइम दिस वॉज लैकिंग एट दैट टाइम. और अनफॉर्चुनेटली अभी भी कहीं ना कहीं पे ये प्रॉब्लम है. स्टेट्स अभी भी बता रहे हैं कि क्योंकि देर इज़ नो क्लियर कट स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, देयरफॉर देर आर सो मच मिसमैनेजमेंट रिगार्डिंग द प्लाइट ऑफ माइग्रेंट वर्कर्स, रिगार्डिंग द प्लाइट ऑफ पीपल डाइंग आउट ऑफ एक्सीडेंट, डाइंग बिकॉज ऑफ यू नो नेग्लिजेंस इन देयर केयर और अदर यू नो एक्सटर्नलिटीज, लाइक जो प्रेगनेंट लेडी हैं उनको प्रॉब्लम हो रहा है, जो बच्चे हैं, जो किड्स हैं वो वल्नरेबल हैं, चाइल्ड वल्नरेबल हैं. क्यों? क्योंकि SOP अभी भी प्लेस में नहीं है. SOP क्या होता है कि क्लियर कट डायरेक्शंस, क्लियर कट गाइडलाइंस रहेंगे जिसके बेसिस पे कोई भी स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, NGOs, सिविल सोसाइटीज़ अपना अपना काम करेंगे, अपना अपना पावर, अपना अपना फंक्शन, अपना अपना रोल, अपना अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर से वो लोग डिराइव करेंगे. फाइन. सो द रिलीफ टीम्स नीड टू बी इक्विप्ड विथ प्रॉपर इक्विपमेंट्स. देन नीड फॉर अ स्ट्रॉगर कोऑर्डिनेशन मैकेनिज्म फॉर रेस्क्यू एंड रिलीफ स्पेशली फॉर NGOs. फाइन. येस्टरडे ऑल्सो वी आर डिस्कस दैट हाउ आवर राजीव गौबा द CEO, सॉरी अमिताभ कांत द CEO ऑफ नीति आयोग, हाउ वी यू नो ही लाइक कॉन्ग्रेचुलेटेड दी NGOs फॉर देयर एफर्ट टू एड्रेस दी कोरोना क्राइसिस. देन मिसमैच बिटवीन डिमांड एंड सप्लाई, फॉर एग्जाम्पल डिमांड ऑफ PPE किट्स. फाइन. डिमांड ऑफ PPE किट्स, डिमांड ऑफ वेंटिलेटर्स, isn't it? So these all are related, isn't it? Demand of masks, all these things. So there should not be a mismatch between demand and supply of relief materials. Then post disaster public health problems were avoided due to timely immunization, sanitation and disinfection. These are the learnings from tsunami and we need to implement them as and when required as per the available options. Then the CRZ, the coastal zone regulations, should be strictly enforced. Urgent need for early warning system. Fine. Now, what are the recommendations? So, the recommendations are emergency response plans should be up to date and should lay down the trigger point in ambiguous terms. ठीक है, मतलब trigger point का मतलब कि किस point पे आने के बाद the state or the relevant authorities should be appropriately or sufficiently convinced कि now action लेने का time आ गया है. That is termed as trigger point. तो trigger point के regarding किसी भी तरीके का confusion नहीं होना चाहिए. अगर trigger point के regarding confusion होगा तो there will be delay in taking action because of which there can be loss of life and property. That is the point. Okay? Then the district emergency response plan should be prepared in consultation with all the role players. That means all the stakeholders. Okay? ओके. भावना इज टेलिंग दैट सर MCQ सीरीज भी करवा देना एंड मेंस के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बता देना सर, एक सीरीज में क्वेश्चंस बता देना प्लीज़. ओके, आई विल डू दैट ऑल्सो. एक्चुअली भावना, इफ़ यू विल फॉलो माय राज्यसभा TV द बिग पिक्चर डिबेट एनालिसिस, देयर एवरी डे वी ऑल्सो डू द क्वेश्चंस बेस्ड ऑन मेन्स एग्जाम. द पीपल लाइक किरण, दीपशिखा, नव्या, देन केला, ऑल ऑफ देम आर रेगुलर इन द क्लास एंड दे विल टेल यू दैट इन दैट क्लास इफ यू अटेंड यू विल गेट इवन द मेन्स क्वेश्चन एज वेल. ओके, आई give the question, I tell them how to answer and even I check the answers as well. Okay, so in that class I also give the multiple choice questions as well. Fine. In that class we deal with both prelims and mains angle of any topic. So there are MCQ questions as well as there are mains based questions, and this series is specifically focused to cover ARC in a very very lucid and elaborate manner. Fine. So the SOPs should be developed for each disaster and at the district level and community level, keeping in mind the disaster vulnerability of the area.
ये भी हम लोगों ने बात किया कि माइक्रो स्पेसिफिक अप्रोच, जो एरिया जितना इम्पैक्टफुल है, जितना यू नो वल्नरेबल है, जितना प्रोन है, उस डिग्री और उस एक्सटेंट का सपोर्ट वहाँ पे हम लोगों को प्रोवाइड करना होगा, ठीक है। देन यूनिटी ऑफ कमांड शुड बी दी अंडरलाइंग प्रिंसिपल फॉर इफेक्टिव रेस्क्यू ऑपरेशन सो दैट नो मिसमैनेजमेंट इज देयर। यूनिटी ऑफ कमांड, नाउ दिस इज द क्लासिक एग्जाम्पल, फोकस ऑन दिस एग्जाम्पल प्लीज, टेक अ नोट ऑफ इट, ओके। सो द क्लास टाइमिंग इज 7 PM, ओके, येस इट इज 7 PM एंड every day from Monday to Friday it will be, I have already taken many classes, so you can also join the Telegram channel, that is Road to Civils. In that I share the link on a daily basis. So Navya has given you the timing at 7 PM from Monday to Friday. Thank you very much, Navya. Okay, and Road to Civils is the Telegram channel, anyone can please put it in the group. Okay, fine. Now the example is, in a district all agencies of union and state government have to work under the leadership of the कलेक्टर, ठीक है। दिस इज द एग्जाम्पल, चाहे वो बंदा सेंट्रल गवर्नमेंट का हो लाइक ADC और SDM, चाहे वो बंदा स्टेट गवर्नमेंट का हो जैसे आपको BDO, ठीक है, या फिर तहसीलदार, तो उन सारे लोगों को एक सिंगल आदमी के ऑर्डर पे काम करना है और वो जो बंदा है ही इज अ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, ओके। नाउ द प्लान शुड बी वैलिडेटेड एनुअली थ्रू मॉक ड्रिल्स एंड इट शुड बी बैक्ड बाय capacity capability building efforts. So mock drills, we have already talked about this, no further elaboration. Then what are the recommendations in this regard? So actually there is some typing mistake by Navya, I guess it's Road to Civils, okay. Navya has deleted the message also, okay, fine. Road to Civils, ROAD, Road to CIVILS, okay. Now recommendations are, okay, thank you Kiran. Effective coordination is essential at the district and sub-district level for rescue relief operation and to ensure proper receipt and provision of relief. Unity of command, which we already talked. Then ensuring safe drinking water and sanitized living conditions should receive a priority. All procurement and distribution of relief materials should be done in a transparent manner so as to avoid the corruption and avoid the nepotism. Fine. Then monitoring and vigilance committees should be set up in involving the stakeholders. इससे क्या होगा, इससे हम लोग यहाँ पे लिंक कर सकते हैं जो कॉन्सेप्ट है, दैट इज़ सोशल ऑडिट। आई होप यू गाइज नो सोशल ऑडिट, और यहाँ तक कि मैंने अपने एक क्लास में पूछा भी था, तो जो मेरे क्लास में रेगुलर है उनको पता भी होगा कि सोशल ऑडिट के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो यहाँ पे हम लोग सोशल ऑडिट के कंसेप्ट को इस रिकमेंडेशन के साथ लिंक कर सकते हैं, ठीक है। ये उसी के जैसा है, सेटिंग अप यू नो दी स्टेक होल्डर्स टू विजिलेंस टू टेक द विजिलेंस एंड मॉनिटरिंग एक्टिविटीज़, दिस इज अ सिमिलर अरेंजमेंट लाइक सोशल ऑडिट। जो स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व्ड हैं बेनिफिट के लिए, उन्हीं को आप जज करने दीजिए कि जो काम किया जा रहा है वेदर दैट इज गुड और नॉट। अगर मनरेगा का रोड बन रहा है तो जो लोग उस रोड पे चलेंगे उन लोगों को रोड के क्वालिटी को असेस करने की फ्रीडम मिलनी चाहिए, ठीक है। देन ट्रॉमा केयर एंड काउंसलिंग शुड बी मेड एन इंटीग्रल पार्ट, वाई, टू टेक केयर ऑफ द वल्नरेबल सेक्शंस लाइक द मेंटली इल पीपल, द वुमेन, द चिल्ड्रन, द यू नो द साइकोलॉजिकल इम्पैक्टेड पीपल, द ओल्ड पीपल, द विडोड, फाइन, द सीनियर सिटीजन्स एक्सेट्रा, फाइन। देन नाउ वॉट आर द रोल ऑफ स्पेशलाइज्ड एजेंसीज। तो यहाँ तक हम लोगों ने बात किया था कोऑर्डिनेटिंग रिलीफ टॉपिक पे, अब जो टॉपिक है दैट इज स्पेशलाइज्ड एजेंसीज, इनमें रिकमेंडेशंस क्या क्या हैं सेकेंड ARC के। द सेकेंड ARC सेज दैट द सिविल डिफेंस एक्ट शुड बी अमेंडेड एज प्रपोज सो एज टू कवर ऑल टाइप्स ऑफ डिजास्टर्स, फाइन। देन दिस सिविल डिफेंस शुड बी कॉन्स्टिट्यूटेड इन ऑल डिस्ट्रिक्ट्स विच आर वल्नरेबल नॉट ओनली टू होस्टाइल अटैक्स बट ऑल्सो टू नेचुरल कैलामिटीज। तो ये जो सिविल डिफेंस एक्ट है और सिविल डिफेंस का जो प्रपोजिशन है दैट शुड बी इनवेरिएबली अडॉप्टेड बाय ऑल द स्टेट्स ऑफ इंडिया एंड इंक्लूडिंग UTs, फाइन। देन द गोल ऑफ कम्युनिटी पार्टिसिपेशन शुड बी परस्यूड प्राइमरीली थ्रू इंस्ट्रूमेंटैलिटी ऑफ सिविल डिफेंस स्पेशली इन अर्बन एरियाज। एग्जाम्पल्स कैसे ले सकते हैं हम लोग, लिंकेज दैट इज NSS, नेशनल सोशल सर्विस, एंड स्काउट्स एंड गाइड्स। आप लोगों को पता होगा कि अभी इवन इन कोरोना क्राइसिस इन मेनी प्लेसेस लाइक देर वॉज एन इमेज आई रिमेंबर इन द इंडियन एक्सप्रेस कि एक स्काउट्स एंड गाइड्स का बंदा माइग्रेंट वर्कर्स को ट्रेन में पानी पिला रहा था। तो दैट इज अ सपोर्ट विच द स्टेट गवर्नमेंट कैन टेक विद द हेल्प ऑफ सिविल डिफेंस, दैट इज NSS कैन बी यू नो ब्रॉट टू सर्विस
the scouts and guides members can be brought to service, even NCC can be brought to service, fine. Then the objective should be to include 1% of the population within the fold of civil defense within 5 years. This is something very very serious. And ये इसी का लिंक जो है वो है स्कूल्स में या फिर कॉलेजेस में, नॉट स्कूल्स बट इन कॉलेजेस. इन कॉलेजेस वी हैव NSS, isn't it? Tell me in the comment section how many of you are, you know, part of the NSS or have been the part of NSS. And in school we have NCC, isn't it? ये जो mechanism government ने लाया है, this is to adhere to this recommendation of ARC. This is the linkage. So tell me, okay, trauma care. Okay, Navya, trauma care means जब कोई हादसा होता है तो आप, जब आप traumatic मतलब होता है किसी भी तरीके का सदमा लगना आपको, ठीक है. मान लीजिए अगर आपके, मतलब किसी भी लोग के सामने अगर आपके सामने एक एक्सीडेंट हो गया तो होता है ना कि यू आप सदमे में चले जाते हो, तो दैट इज़ कॉल्ड ट्रामा. सो इन ऑर्डर टू यू नो हैंडल दैट ट्रामा यू नीड अ साइकोलॉजिकल रिलीफ, यू नीड अ साइकेट्रिस्ट, यू नीड प्रॉपर केयर, यू नीड प्रॉपर यू नो रिस्पॉन्स, प्रॉपर रिलीफ, दैट इज कॉल्ड ट्रामा. ट्रामा मीन्स अ सडन अटैक ऑन योर थिंकिंग और ऑन योर ब्रेन, फाइन. सो दैट इज द थिंग. नाउ टेल मी हाउ मेनी ऑफ यू हैव बीन पार्ट ऑफ ईदर NSS और NCC, फाइन, इन द कमेंट सेक्शन. सो लेट मी सी हाउ मेनी ऑफ यू हैव दैट सोशल एक्यूमन टू बिकम, विच इज नेसेसरी टू बिकम अ सिविल सर्वेंट. नाउ द बजटरी एलोकेशंस टू सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस फॉर सिविल डिफेंस शुड बी इंक्रीज्ड, फाइन. और जब तक बजट एलोकेशन इंक्रीज नहीं करेगा, क्योंकि भाई जो सबसे बड़ा है दैट इज रुपया, isn't it? तो जब तक पैसा नहीं रहेगा तब तक स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ नहीं कर, मतलब बेसिकली स्टेट गवर्नमेंट कुछ नहीं कर पाएगी. कैपेसिटी बिल्डिंग की जो अभी हम लोगों ने बात की वो तभी पॉसिबल है जब एम्पल फंड स्टेट गवर्नमेंट को सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है, ठीक है. नाउ व्हाट इज द रिकमेंडेशन रिगार्डिंग पुलिस, होमगार्ड एंड फायर सर्विसेज. द पुलिस आर अमंग द फर्स्ट रेस्पॉन्डर्स. द रोल ऑफ होमगार्ड्स इज टू सर्व एज एन ऑक्सिलरी टू द पुलिस इन द मेंटेनेंस ऑफ इंटरनल सिक्योरिटी एंड हेल्प द कम्युनिटी इन एनी काइंड ऑफ इमरजेंसी सच एज एन एयर रेड, a fire, cyclone, earthquake, epidemic, etc. So what are the recommendations of second ARC in this regard? The second ARC says that the policemen, firemen and the home guards, they should be adequately trained in handling the crisis or disasters. Okay. So till now only Sudarshanan has replied. Sudarshanan is the part of National Social Service. Very good. Kiran says that the NCC cadets serving and teaching social distance in our place, I too worked there as a civilian, sir. Very good, Kiran. Very good. That's very good effort. Then other people, let me see whether they are related to NCC or NSS. Then the minimum qualification for entry to home guards may be revised to at least a pass in 10th class. This is important, okay? Abhi kya hai ki home guard ko join karne ke liye koi ek fixed educational qualification required nahi hai. पर सेकेंड ARC ने रिपोर्ट किया कि भाई एटलीस्ट जो 10 पास किए हैं आप एटलीस्ट 10th पास एक लेवल रख दो, ठीक है, ताकि क्या होगा कि अगर बेसिक थोड़ा बहुत पढ़े लिखे होंगे तो वो लोग जल्दी जल्दी अडॉप्ट कर पाएंगे. अगर कोई भी इंस्ट्रक्शंस या कोई भी ट्रेनिंग उन्हें प्रोवाइड किया जाए तो दे वुड बी बेटर एबल टू कोप अप विद दैट, फाइन. दैट वॉज द इंटेंट. देन अ सेक्शन ऑफ होम गार्ड शुड ऑल्सो बी गिवन पैरामेडिकल ट्रेनिंग विच कैन सप्लीमेंट द एफर्ट्स ऑफ द आशा, द ANM एंड द ऑक्सिलरी मिडवाइफ्स, फाइन. Then, the armed forces or territorial army ex-servicemen, the territorial army units should be incorporated in planning and operations. The potential of ex-servicemen available throughout the country should also be tapped for disaster management. Fine, this is again a suggestion. Then, need to set up an integrated emergency operations center and subject matter specific ministries or departments should deploy representatives in the center, which must be networked with all the emergency operation centers and control room. ये basically एक centralized command and control structure को achieve करने के लिए ये recommendation दिया गया है, ठीक है. Centralized command, control and coordination, ठीक है. इन तीन चीज़ों को achieve करने के लिए there is a recommendation by ARC to form an emergency operations center, fine. Now, since it is already 5:59, so we will be winding up the class in next few minutes, ठीक है. 15 से 20 मिनट में हम लोग खत्म करेंगे इसको. एक बार मैं ये चेक कर लेता हूँ कि और कितने स्लाइड्स खत्म करने हैं. या तो 71 एंड इट्स 10 स्लाइड्स आर देयर, सो नॉट मोर देन 20 मिनट्स, ओके गाइस.
एंड गर्ल्स, सो प्लीज़ बियर विथ मी, नॉट मोर देन 20 मिनट्स, ठीक है? तो हम लोग 6:20 में इस सेशन को कवर कर लेंगे और आप उसके बाद एक राहत की सांस ले सकते हैं कि आपने सेकेंड ARC का क्राइसिस मैनेजमेंट को काफ़ी अच्छे से कवर कर लिया, कम्प्लीटली, फुल, यू नो, फुल सेटिस्फैक्शन, जस्ट 20 मिनट्स. प्लीज़ बियर विथ मी फॉर 20 मिनट्स टू ऑल द पीपल वॉचिंग. ओके, नाउ थोड़ा सा स्पीड करेंगे, ठीक है? नाउ दिस इज इन बोल्ड क्योंकि इसको आपको अपने नोटपैड में लिखना है, ठीक है? इंटरनेशनल स्ट्रेटजी फॉर डिजास्टर रिडक्शन, इसके अकॉर्डिंग ये रिकवरी को कैसे डिफाइन करता है. ये बोलता है कि रिकवरी इज द डिसीजंस एंड एक्शंस टेकन आफ्टर अ डिजास्टर विद अ व्यू टू रीस्टोरिंग और इम्प्रूविंग द प्री डिजास्टर लिविंग कंडीशन ऑफ द स्ट्रिकन कम्युनिटी वाइल इंकरेजिंग एंड फैसिलिटेटिंग नेसेसरी एडजस्टमेंट्स टू रिड्यूस डिजास्टर रिस्क. तो यहाँ पे दो एस्पेक्ट है. एक एस्पेक्ट है कि जब डिजास्टर आने से पहले जिस कंडीशन में लोग रह रहे थे, या तो आप उस कंडीशन के लेवल का नॉर्मलाइजेशन लेकर के आओ या फिर उससे बेटर कंडीशंस इंश्योर करो. ये पहला पॉइंट है. दूसरा पॉइंट है कि फ्यूचर में जो डिजास्टर का रिस्क है उसको आपको रिड्यूस करना है. रिकवरी इस तरीके से होना चाहिए, ठीक है? आई होप आई एम क्लियर. नाउ व्हाट आर द रिकमेंडेशंस? द रिकमेंडेशंस आर द एफर्ट्स ऑफ NGOs एंड अदर ग्रुप्स, दे नीड टू बी कोऑर्डिनेटेड अलॉन्ग विद गवर्नमेंट. दिस इज ऑब्वियस. देन अ रिकवरी स्ट्रेटजी शुड बी इन्वॉल्व्ड इन कंसल्टेशन with all the affected people and concerned agencies and organizations. मतलब जो लोगों को सबसे ज़्यादा impact हुआ है with the onset of disaster, they should be taken into consideration. Their opinion will have to be figured when you are making any policy or when you are planning any recovery. Fine. Then, okay, thank you Vidya. Then focus should be placed on special needs of the vulnerable population, that is children, women and the elderly. And the physically challenged. Land use plans which ensure safety of the inhabitants should be brought into effect during reconstruction. और ये जो point है C, इसको हम लोग आगे slide में और अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है? Now, all new civil constructions should mandatorily be made disaster resistant as per the prescribed standards. That is disaster proof. Like we have the buildings in Japan, isn't it? The disaster proof, the earthquake proof. Then for all major disasters, the NIDM should conduct a detailed evaluation exercise through independent professional agencies. क्यों? क्योंकि जो independent professional agencies हैं, ये जो reviews देंगे वो लोग बिना किसी bias, बिना किसी pressure या बिना किसी favor या fear के देंगे, और उस review पे better तरीके से NIDM steps ले सकती है disaster को control करने के लिए, ठीक है? Now let us look into this gender issues and vulnerability of weaker sections. As I told you that this C point, this one, this we will be discussing in detail. So time आ गया है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं. Basic reasons, क्या कारण है कि जो हमारे gender है, खास करके women या फिर खास करके मान लीजिए weaker sections, चाहे वो poor हो, चाहे वो BPL के लोग हों, चाहे वो बच्चे हो, children हो, चाहे वो widow हो, चाहे वो old age हो, ठीक है? क्या रीज़न है कि दे आर मोर वल्नरेबल? द फर्स्ट रीज़न इज दैट द जेंडर डिस्पैरिटी, फाइन, विच वुमेन, बिकॉज ऑफ विच द वुमेन हैव लिटिल से इन डिसीजन मेकिंग, पर्टिकुलरली आउटसाइड द हाउस होल्ड, ठीक है? देन कंपैरेटिवली वी नो दैट द वुमेन आर लेस लिटरेट दैन मेन, दिस इज द सेकेंड रीज़न. द थर्ड इज दैट दे हैव लेसर मोबिलिटी एंड आर डिपेंडेंट ऑन मेन फोक इन मोस्ट मैटर्स, इज़न्ट इट? वी टर्म देम अनफॉर्चुनेटली एज हाउस वाइफ. सो दिस इज़ माई रिक्वेस्ट एंड माई सजेशन टू ऑल ऑफ यू दैट कहीं पे भी अगर आप फिलअप करो तो इन केस इफ योर मदर इज यू नो इज नॉट वर्किंग आउटसाइड, बेटर राइट दैट सी इज़ अ होम मेकर एंड नॉट अ हाउस वाइफ. आई पर्सनली डोंट फील लाइक हाउस वाइफ इज अ गुड टर्म, दिस इज अ डेरोगेटरी टर्म इन माई नॉलेज. बेटर टू यूज द वर्ड होम मेकर. इवन इन माई UPSC DAF, वेन द प्रोफेशन ऑफ माई मदर वॉज आस्क्ड, आई हैड फील्ड एज होम मेकर एंड आई डिड नॉट यूज द वर्ड हाउस वाइफ. ओके, so consequently they are not adequately consulted in the decision making process obviously, and therefore they have a lower hand, they do not have a upper hand, they are not treated equally. Then men more often than women can swim. Now these two are very very funny, but yes, these are important and unique fact, isn't it? aap socho ye cheez ko, agar maan lijiye baad aaya to jo aadmi hai, jo men hai, wo apni jaan bachane ke liye wo ped pe chadh jayenge ya fir wo maan lijiye tair lenge, but what about women? Not up to khair, now the things are changing very fast, but this is 2006. Now even in case like in my mother or your mother,
do you think that they would be able to swim or they would be able to climb trees? No, not possible, isn't it? Now the female of our generation, they are now they are fitness freak, or they are, you know, they are going to gym, they are maintaining their own health. They might be able to do these things, but what about our mothers or our grandmothers? They won't be able to do. So these two are the unique points which have been put up by ARC. Fine. And these things put them at a higher level of vulnerability index. Then what are the recommendations of ARC? ARC says that the disaster mitigation plan should be prepared in consultation with women's groups, and similar steps should be taken for other vulnerable groups, be it the children, be it the old age people, fine, or the physically challenged people. The particular attention needs to be given to their physical and mental well-being through healthcare and counseling. Yes, Navya, that is correct. Patriarchy is one of the pressing problems why women are more vulnerable and women are at a disadvantaged position. Fine. Then in the recovery phase, efforts should focus on making women economically independent by offering them opportunities of earning incomes, like giving them equal opportunity under MGNREGA. ठीक है. Similarly, we need to build opportunities for women, like giving them training. Fine, recruiting them as ASHA workers, as Anganwadi workers, isn't it? Providing them training, forming of self-help groups, and microfinancing, like the Mudra loan is there, isn't it? Mudra scheme is there. Or you might have heard about Stand Up India. You might have heard about Stand Up India. So Stand Up India mein agar women entrepreneur hai, to unke liye benefits hain. So in this way, link can be established. Fine. Then the title of new assets created should be in the name of both husband and wife. For example, in Jharkhand, there was a scheme where the registry, if a new plot is being taken, fine. If that plot is taken on the name of women, then the registry charge was only ₹1. Fine, this was there in Jharkhand earlier. So, agar aapke state mein bhi aisa kuch hai, to aap isko as example quote kar sakte ho, theek hai? This is the point. Then, the trauma counseling and psychological care should be provided. This we had already discussed. Fine. Then, the arrangements have to be made for orphan children on a long-term basis. The NGOs should be encouraged to play a major role in their rehabilitation. Fine, this is there. Now we come to drought management. Now this is the another important aspect which we want to discuss separately, which even ARC has given a very very, you know, prime importance. Unlike flood, earthquake and cyclones, droughts have certain distinct features. What are they? The first is the onset is slow, giving adequate warning. Then it affects livelihoods of people over a large area. This is the second problem. The third problem is that the duration of the disaster is much longer, and so the relief efforts have to be sustained over this stretched time period. मतलब अगर किसी भी तरीके का relief effort government को लेना है, तो ऐसा लेना होगा कि वो एक long term planning के तहत हो. ऐसा नहीं है कि मान लीजिए एक फ्लड की तरह आया और फिर चले जाएगा, ऐसा नहीं है. ड्रॉट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम पे होते हैं. कल हम लोगों ने बात किया था स्लो ऑनसेट डिजास्टर. इफ यू ऑल रिमेंबर, यस्टरडे वी टॉक्ड अबाउट स्लो ऑनसेट डिजास्टर. सो ड्रॉट इज एन एग्जांपल ऑफ स्लो ऑनसेट डिजास्टर. सिमिलरली द मैकेनिज्म फॉर रिकवरी, फॉर रिलीफ, फॉर रिहेबिलिटेशन, दैट हैज टू बी फॉर ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. देन देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट drought management efforts could reduce vulnerability by improving moisture conservation and vegetable cover, etc. This does not hold true of other natural disasters, and this is the reason why drought has been uniquely and separately dealt with. In other words, droughts lend themselves to being managed in a manner not possible in most other disasters. All these factors necessitate independent consideration of drought management. Fine, so I hope it is clear now. Then to address that, we had this, that is drought prone area development program, which we have discussed earlier also, DPAP. In planning water resource development projects, the needs of drought prone areas should be given priority, isn't it? Jo area DPAP ke andar aate hain, unka khasa dhyan rakhna hoga. Chahe maan lijiye irrigation scheme ho, chahe fir rain fed area development program ho, un programs mein jo drought prone areas hain, that has to be given more priority. Similarly, relief works undertaken for providing employment to drought stricken population should preferably be for drought proofing, isn't it? मान लीजिए अगर
मनरेगा के अंदर काम दिया गया ड्रॉट प्रोन एरियाज में, तो ऐसा काम दिया जाए जिससे कि ड्रॉट प्रूफ करने में मदद मिले। फॉर एग्जाम्पल अगर इरीगेशन कैनाल बनाते हैं, तो अगर इरीगेशन कैनाल बनाएंगे तो देर इज़ अ डुअल बेनिफिट। द फर्स्ट इज दैट दैट वर्क इज रिलेटेड टू ड्रॉट प्रूफिंग, एंड द सेकेंड वर्क एंड द सेकेंड एडवांटेज इज दैट द वर्क इज प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट। सो दीज आर टू इंटरलिंकेजेस वेन वी ट्राई टू यू नो प्रोवाइड द वर्क ऑफ कैनाल डेवलपमेंट और इरीगेशन स्कीम डेवलपमेंट अंडर मनरेगा। देन रिविजिटिंग लॉन्ग टर्म इंटरवेंशंस इन केस ऑफ ड्रॉट्स, अ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ड्रॉट मैनेजमेंट दिस मे बी सेटअप, दिस हैज़ बीन रिकमेंडेड बाई ARC, दिस हैज़ टू बी इन स्टार मार्क फॉर नेटवर्किंग ऑन मल्टी डिसिप्लिनरी क्रॉस सेक्शनल रिसर्च ऑन वेरियस एस्पेक्ट्स ऑफ ड्रॉट। फाइन, इट नीड्स टू बी इंश्योर दैट द मैंडेट एंड एजेंडा ऑफ दिस प्रपोज इंस्टीट्यूट डज नॉट डुप्लीकेट द एफर्ट्स ऑफ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट। तो सिंस यू आर हैविंग नोट पैड एंड अ पेन, अगेन आई मार्क दिस विद अ स्टार दीज टू पॉइंट्स, बिकॉज दिस इज समथिंग अगेन विच इज़ यूनिक एंड विच इज़ नॉट रिपीटेटिव। ठीक है, जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ड्रॉट मैनेजमेंट की बात हम लोग कर रहे हैं, जो ARC ने रिकमेंड किया है, हम लोगों को ये ध्यान में रखना है कि उसका जो मैंडेट है वो डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए NIDM के साथ। ठीक है, देन रैशनलाइजेशन ऑफ ड्रॉट डिक्लेरेशंस, यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि वेयर अ सर्टन परसेंटेज, फॉर एग्जाम्पल से 20% ऑफ एरिया नॉर्मली कल्टिवेटेड रिमेन्स अनसोन टिल द एंड ऑफ जुलाई और डिसम्बर फॉर खरीफ एंड रबी रेस्पेक्टिवली, द एफेक्टेड तहसील और तालुका और मंडल कुड बी डिक्लेयर ड्रॉट एफेक्टेड बाई गवर्नमेंट। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या होता है कि देर आर यू नो ड्रॉट प्रोन एरिया को डिक्लेयर करने में गवर्नमेंट अपने एंड से डिले करती है, क्योंकि कंडीशंस जो है वो मीट नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो कंडीशंस हैं वो काफ़ी स्ट्रिक्ट हैं, दे आर नॉट फ्लेक्सिबल। तो इसीलिए ARC ने रिकमेंड किया है कि आप फ्लेक्सिबिलिटी लाओ व्हेन डिक्लेयरिंग अ सर्टेन एरिया एज ड्रॉट हिट, सो दैट यू नो क्विक रिस्पॉन्स कैन बी टेकन एंड द कंसर्न्स ऑफ द फार्मर्स और द पीपल लिविंग इन दैट प्लेस कैन बी क्विकली एड्रेस्ड। ओके, देन दिस इज अ सेकेंड यूनिक पॉइंट, टू बिगिन विथ एन आई एस्टिमेट कुड बी यूज, मतलब आप स्टार्टिंग में मतलब आंखों देखा जो आपको दिख रहा है उसके अकॉर्डिंगली आप मेजर्स ले लो, लेटर ऑन आप यू नो यूज़ करो रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी का और एक्यूरेट डेटा को आप सेंस करो, बट स्टार्टिंग में अगर तत्काल प्रभाव से हमें मदद करनी है लोगों की तो हमें एक आई एस्टिमेट पे कहीं ना कहीं पे डिपेंड होना होगा, दैट इज़ द पॉइंट। फाइन, एंड लेटर यू कैन वेरीफाई देम विथ रिमोट सेंसिंग डेटा एज एक्सेस टू सच फैसिलिटीज इंप्रूव प्रोग्रेसिवली। The ultimate objective should be to use remote sensing as the primary tool for early detection of droughts, with eye estimates remaining only as secondary verifying methods. But early detection is important. तो जब तक आपके पास ये जो remote sensing data है, अगर ये infrastructure नहीं है तो तब तक आप eye estimates का लो category लो, उसको include करो, और जैसे ही आपके पास ये data आता है आप तुरंत उसको fact check करो और accordingly आप डिसीजन लो, सो दैट देर इज नो डिले इन रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन। देन डिप्लॉयमेंट ऑफ रिमोट सेंसिंग फॉर डायग्नोसिस एंड प्रोग्नोसिस ऑफ ड्रॉट सिचुएशन, दिस इज द थर्ड रिकमेंडेशन। एंड द फोर्थ इज मेकिंग रिवर्स पेरिनियल, पेरिनियल मीन्स टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन वॉट डू यू मीन बाई मेकिंग रिवर्स पेरिनियल। सो ओके, सो दिस इज प्रोबेबली द लास्ट क्वेश्चन ऑफ टूडे, टेल मी वॉट डू यू मीन बाई पेरिनियल। फाइन, टेक्निकल एजेंसीज अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज इन्वायरमेंट एंड फॉरेस्ट्स एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी, यहाँ पे क्या हो रहा है क्रॉस मिनिस्ट्री कोलैबोरेशन या फिर क्रॉस सेक्टोरल कोलैबोरेशन जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में पढ़ा था। ठीक है, वी आर फोकसिंग वंस अगेन ऑन क्रॉस सेक्टोरल कोलैबोरेशन, सो दिस इज द लिंक। फाइन, दिस इज द इंटरलिंकिंग पार्ट। फाइन, एंड दे मस्ट बी इमीडिएटली कैरी आउट रिवर स्पेसिफिक फिजिबिलिटी स्टडीज टू डिटरमाइन द इकोलॉजिकल एंड हाइड्रोलॉजिकल इम्प्लीकेशंस ऑफ मेकिंग सीजनल रिवर्स पेरिनियल। अब इसका मतलब क्या है, इकोलॉजिकल एंड हाइड्रोलॉजिकल, मतलब अगर हम रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट पे काम करते हैं तो क्या वो इकोसिस्टम को किस तरीके से इम्पैक्ट करेगा, चाहे वो मरीन इकोसिस्टम हो, चाहे वो रिवर इकोसिस्टम हो, चाहे वो लेक इकोसिस्टम हो, चाहे वो ग्रासलैंड इकोसिस्टम हो, अकॉर्डिंगली वो जो लोकल क्लाइमेट है, जो लोकल लैंड है, लोकल सॉइल है, लोकल वेजिटेशन है, उनको कैसे इम्पैक्ट करेगा। उसके बाद वाटर लेवल पे जो ग्राउंड वाटर लेवल है या फिर जो सरफेस वाटर है या फिर सॉइल का जो वाटर रिटेंशन कैपेसिटी है उनको कैसे इम्पैक्ट करेगा, इन सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रख के ही हमें इंटर स्टेट रिवर लिंकेज प्रोग्राम्स को डिफाइन करना है, उनको चॉकआउट करना है। ठीक है, देन अ नेशनल रेन फेड एरियाज अथॉरिटी मे बी कॉन्स्टिट्यूटेड इमीडिएटली, दिस वॉज द फिफ्थ रिकमेंडेशन ऑफ सेकेंड ARC। फाइन,
So the complex nature of control of epidemics. Now this drought is done. Now this is the last part of our ARC, that is epidemics and disruption of essential services. So here the complex nature of control of epidemics is evident from the fact that in the Constitution of India, all the three legislative lists of the seventh schedule enumerate some aspects of the matter as follows. क्योंकि हमारे तीनों लिस्ट में कुछ ना कुछ मैटर ऐसे हैं जो कि एपिडेमिक कंट्रोल से रिलेट करते हैं. दैट इज़ वाई दिस इज इन इट सेल्फ एविडेंट द कॉम्प्लेक्स नेचर ऑफ द एपिडेमिक्स. सो वॉट इज देयर इन लिस्ट वन? वी हैव एंट्री 28, दैट इज क्वारंटीन, एंड एंट्री 81, दैट इज इंटर स्टेट क्वारंटीन. और ये जो क्वारंटीन है, इसके बारे में अभी हम लोग बहुत ज़्यादा मतलब पढ़ रहे हैं इट, कि आपको 28 डेज, 14 डेज होम क्वारंटाइन, इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन, तो वो कहाँ पे मेंशनड है? वो लिस्ट वन में मेंशनड है. और अगेन वंस अगेन आप प्लीज़ बेयर कीजिए मेरे साथ, नॉट मोर देन 10 मिनट्स वी विल वाइंड अप द क्लास. ऑलमोस्ट ओवर, लगभग ख़त्म हो गया, ठीक है. मैं ये समझ सकता हूँ कि आप लोग थोड़ा सा मतलब एग्जॉस्ट हो गए होंगे, बट इमेजिन करो कि आई एम कंटिन्यूसली स्पीकिंग फ्रॉम लास्ट 2.15 आवर्स विदाउट अ सिंगल मिनट ब्रेक. तो इवन आई एम एग्जॉस्टेड, बट स्टिल there are only two slides and this is the conclusion. So 1, 2, 3 and we are done, not more than 10 minutes. Okay, so Navya has given the answer. Perennial means things like that are permanent. Yes Navya, it's correct. Even Kiran has given the answer. Perennial rivers are which has constant stream throughout the year through parts of its streams bed during years of normal rainfall. Yes Kiran, both of you are correct. Okay Kiran and Navya, now what does list 2 says? It says that public health and sanitation, ये लिस्ट 2 डील करता है. लिस्ट 3 जो है वो डील करता है प्रिवेंशन ऑफ द एक्सटेंशन फ्रॉम वन स्टेट टू अनदर ऑफ इन्फेक्शियस और कॉन्टेजियस डिजीज. और अभी हमारे कोरोना वायरस के केस में ये तीनों जो एंट्रीज हैं दे आर हाईली रेलेवेंट, इजंट इट? क्वारंटीन प्रोविजंस आर रेलेवेंट, पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटेशन इज रेलेवेंट. कैसे? अब पब्लिक में थूकना, यू विल हैव टू पे फाइन, इजंट इट? इफ यू स्पिट इन द पब्लिक यू विल हैव टू पे फाइन. सो दिस इज द लिंकेज, that is sanitation part. Then the third list says that prevention of extension from one state to another of infectious or contagious disease. And इसी चीज़ को use करके center ने अब delegate कर दिया states को कि आप अपने need के हिसाब से containment zones को define कर सकते हो और movements को restrict कर सकते हो, ठीक है. तो इनका अभी के condition के हिसाब से highly relevance है corona के लिए, ठीक है. So what are the recommendations of second ARC? It says that to more effectively prevent outbreak or spread of epidemics, it is imperative that comprehensive revised model legislation on public health is finalized at an early date and that the Ministry of Health and Family Welfare systematically pursues its enactment by the states with adaptations necessitated by local requirements. इतना बड़ा जो है, इतना बड़ा डीलिंग को ध्यान में नहीं रखना है, बस आपको दो चीज़ ध्यान रखना है कि मॉडल लेजिस्लेशन ऑन पब्लिक हेल्थ ये चाहिए, लेकिन लोकल रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए. एक मिनट रुकिए, मैं यहाँ पे इसे इरेज कर रहा हूँ, ठीक है. अब देखिए इतना बड़ा सेंटेंस है, सिंप्लीफाई कैसे करेंगे? मॉडल लेजिस्लेशंस ऑन पब्लिक हेल्थ, दिस इज़ द रिक्वायरमेंट, बट वी नीड टू टेक लोकल रिक्वायरमेंट्स इनटू कंसिडरेशन, दिस इज द पॉइंट. ओके, देन द सेकेंड रिकमेंडेशन, अगेन इट इज़ अ लॉन्ग सेंटेंस, सो एक बार हम पढ़ लेंगे फिर इसको हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे. While surveillance and management of epidemics are the responsibilities of public health professionals, it is clear that a particularly severe outbreak could overwhelm the capacities of the line governments, and this is what is actually happening currently. The health infrastructure is overwhelmed, isn't it? And that is why to cope up with that, we had the series of lockdown through which the health infrastructures could be strengthened, could be, you know, matched up with the requirement, with the demand. Now, the Ministry of Health and Family Welfare and the state governments must ensure that standard operating procedures are devised to assign roles and responsibilities of agencies and personnel outside the line organizations whenever a situation so warrants. ठीक है, तो मतलब कि यहाँ पे हम लोगों को दो कीवर्ड ध्यान में रखना है. पहला कीवर्ड है we should try to avoid this situation where our capacities are overwhelmed. ठीक है, and in order to do that, to do that, in order to achieve that, we need to frame the standard operating procedures. This is the gist of this second ARC recommendation, point number 2. Fine. The third is state level handbooks and manuals concerning disaster management should have a chapter on epidemics related emergencies. Agar ye rahega to hum log zyada clear cut aur ek
सटल और नुआंस्ड अप्रोच रख पाएंगे और वो जो अप्रोच होगा वो काफ़ी स्विफ्ट होगा। तो उस स्विफ्टनेस को अचीव करने के लिए हमें एक हैंडबुक चाहिए जो कि हर एक स्टेट का अपना अपना हो, जिसमें एपिडेमिक्स रिलेटेड इमरजेंसीज को कैसे डील करना है वो मेंशन रहे। ठीक है, ओके भावना इज टेलिंग दैट एंट्री 28 एंट्री 6 ये समझ नहीं आया। ओके भावना, लेट अस गो बैक टू स्लाइड। ओके भावना, एंट्री 28 में क्या है कि एंट्री 28 बात करता है क्वारंटाइन एंड इंटर स्टेट क्वारंटाइन के लिए। अब आप देखो, आपको ये पता होगा कि अलग अलग स्टेट्स का जो क्वारंटाइन पॉलिसी है वो अलग अलग है ना। केरला का अलग होगा, राजस्थान का अलग है, कर्नाटका का अलग है, झारखंड का अलग है, दिल्ली का अलग है। तो ये जो अलग अलग स्टेट्स अपने नीड के हिसाब से क्वारंटाइन पॉलिसी अडॉप्ट कर रहे हैं, वो जो पावर ड्रॉ करते हैं वो इससे ड्रॉ करते हैं। ठीक है, लिस्ट वन एंट्री 28, आई होप नाउ इट इज क्लियर। देन एंट्री 6 में क्या है कि पब्लिक हेल्थ और सैनिटेशन पे बात हो रही है, मतलब कि एपिडेमिक्स में इन दोनों चीज़ को कंट्रोल करना एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है। पब्लिक हेल्थ को कंट्रोल करने के लिए हमें पीपीई चाहिए, हमें वेंटिलेटर्स चाहिए, हमें मास्क चाहिए, इजंट इट। तो अलग अलग स्टेट जो हैं वो अपने कैपेसिटी के हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट से प्रोक्योर करेंगे या फिर लोकल एंटरप्रेन्योर्स को वो इंसेंटिवाइज करेंगे प्रोड्यूस करने के लिए। ये जो पावर उनको मिलता है ये लिस्ट 2 से मिलता है, विच इज़ एंट्री 6। सिमिलरली सैनिटेशन को मेंटेन करने के लिए या इसको अचीव करने के लिए स्टेट या सेंटर अलग अलग स्टेप्स ले सकते हैं। व्हाट इज द एग्जांपल आई गिव? द एग्जांपल इज दैट इफ़ यू स्पिट इन द पब्लिक देन यू आर लायबल टू पे फाइन। नाउ आई थिंक यू आर अवेयर ऑफ दैट, इजंट इट? स्पिटिंग इन पब्लिक विल लीड यू टू पे अ फाइन, सो दैट इज द एग्जांपल। सो आई होप नाउ बोथ ऑफ दीज आर क्लियर, फाइन। सो नाउ द लास्ट स्लाइड, दैट इज कंक्लूजन। द क्यूम्युलेटिव एक्सपीरियंस ऑफ क्राइसिस मैनेजमेंट ओवर द लास्ट यू नो ईयर्स हेल्प्ड इन शिफ्टिंग स्ट्रेटेजी टू मूव फ्रॉम फेटलिज्म टू प्रिवेंशन। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहले था फेटलिज्म, मतलब हम लोग अपने फेट पे डिपेंडेंट थे कि भाई अगर अर्थक्वेक आएगा तो इतने लोग मरेंगे ही, अगर एपिडेमिक आएगा इतने लोग मरेंगे ही। पर अब वो रिस्पॉन्स नहीं, अब है कि अगर अर्थक्वेक आएगा तो हम लोग कितने ज़्यादा लोगों को बचा सकते हैं, कितने लाइफ प्रॉपर्टी डिस्ट्रक्शंस को हम लोग रोक सकते हैं। सो दैट इज वी आर मूविंग फ्रॉम फेटलिज्म टू प्रिवेंशन। दिस इज द फर्स्ट पॉइंट, दिस इज द फर्स्ट कंक्लूजन। द सेकेंड इज दैट फ्रॉम रिस्पॉन्स टू प्रिवेंशन, दैट इज फ्रॉम बींग रिएक्टिव वी आर नाउ बींग प्रोएक्टिव। ठीक है, रिस्पॉन्स देने से बेटर है कि हम लोग पहले ही प्रिपेयर रहें। जैसे कॉन्सेप्ट ऑफ वैक्सीनेशन, अगर हम फिर से इसको लिंकेज करें तो वैक्सीन, इजंट इट? वैक्सीन इज बींग गिवन टू हेल्प यू, यू नो, हेल्प यू फाइट द डिजीज एंड नॉट लेट द डिजीज इवन अकर एट द फर्स्ट प्लेस। Similarly, we have moved to respond from response to preparation. This is the second. Then, from mobilizing resources after the fact to reducing the risk before the fact. Very, very important. Please mark it and make a note of it. These are some of the keywords which if you use in your answer, you will get very good marks. ठीक है, मतलब यहाँ पे हम लोग पहले क्या था कि हम लोग को पहले fact मिलता था कि भाई इतने लोग मरे हैं या इतना इतना आपको रिसोर्स चाहिए, चाहे वो फूड पैकेट्स हो, चाहे वो यू नो फाइनेंशियल एड हो, चाहे वो मेडिकल एड हो, चाहे वो फूड एड हो, और उसके बाद हम लोग अकॉर्डिंगली रिसोर्स मोबिलाइज करते थे। पर अब जो चेंज आया है, चेंज क्या आया है कि फैक्ट, हमारे पास फैक्ट अवेलेबल हो उससे पहले ही हम लोग ऐसा अप्रोच करें कि रिस्क रिड्यूस हो जाए। ठीक है, मतलब नौबत ही ना आए कि उतने लोग मतलब अपना लाइफ को लूज़ करें या फिर उतना फूड स्कैसिटी आए। इसीलिए अब आप देख रहे होंगे कि हमारे पास जो FCI है, गवर्नमेंट बहुत ही प्राउडली प्रोक्लेम कर रही है कि FCI के गोडाउंस में सफिशियंट फूड ग्रेन्स हैं, जिससे कि हम लोग फूड स्कैरसिटी को टैकल कर सकते हैं इस कोरोना क्राइसिस में। तो ये एक एग्जांपल है, ठीक है, जो कि इस चीज़ को डिनोट कर रहा है, दैट वी आर मूविंग फ्रॉम मोबिलाइजिंग रिसोर्स आफ्टर द फैक्ट टू रिड्यूसिंग रिस्क बिफोर द फैक्ट अप्रोच, फाइन। देन द सिस्टमैटिक प्रिपेयरनेस, द अर्ली वार्निंग, द क्विक रिस्पॉन्स एंड सस्टेनेबल रिकवरी हैव बीन द कॉर्नर स्टोन्स ऑफ द कमीशन्स अप्रोच टू क्राइसिस मैनेजमेंट। दिस वी हैव डन, दिस नथिंग टू एक्सप्लेन। देन मैनेजिंग अ क्राइसिस इज प्राइमरीली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट, बट कम्युनिटी हैज़ टू प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। अपार्ट फ्रॉम दैट, द लोकल बॉडीज, द वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस, दे ऑल्सो हैव टू प्ले अ वाइटल रोल। इट इज फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन टू कोऑर्डिनेट द एफर्ट्स ऑफ ऑल स्टेक होल्डर्स सच दैट दी सिनर्जी जनरेटेड री एनफोर्सेज एंड मल्टीप्लाइज द रिसोर्सेज अवेलेबल एंड रिजल्ट इन अ कॉम्प्रिहेंसिव एंड टाइमली रिस्पॉन्स। इफ यू रिमेंबर अ हिंदी यू नो सेइंग, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, इजंट इट? एंड वी नो दैट यूनिटी इज स्ट्रेंथ, एकता में बल है, लाइक दीज थिंग्स वी हैव स्टडीड इन अवर क्लास, इजंट इट? सो दैट इज द इंटेंट ऑफ दिस पैराग्राफ, दिस कंक्लूजन, दैट टूगेदर यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड वी
fall. Fine. So this is the thing. If all the stakeholders, be it the local organizations, be it the state government, the central government, the district administration, the NGOs, the panchayats, the municipalities, if all these stakeholders work together in unison, then all their energies will be bundled, and then we can, you know, we can realize all our objectives in order to address disaster in a much concerted and a coordinated manner. Fine. So that is the entire essence, and that is the conclusion. With this, we are happy to, I am happy to tell you that we have come to the end of this class, and with this the entire second ARC report on crisis management is fully complete. Okay, so the people who are watching and who are new, so you can join this Telegram channel. And before that, I thank you all of you for being with me for the last 2.5 hours almost. And I hope you all took lot of informative materials, lot of explanations, and you know, a unique way of getting things, you know, in your mind. And this was a very good interactive class, and I hope that you all will join me again in from Monday as well in my Rajya Sabha TV debate class. This is the class which I will be taking tomorrow as well as my daily routine from Monday to Friday. Fine. And the way I have taught you this second ARC, in a similar manner, we cover every topic in this Rajya Sabha TV, the big picture debate analysis, in the same manner. Fine. So all the people, I request you and I welcome you to attend my class tomorrow at 7 PM. Okay. And in order to get all the updates, I request you to please join this Telegram channel, that is Road to Civils. On this channel, I will be updating regarding the future second ARC reports, which I will be covering on the next Saturday and Sunday. Fine. So you can join this Telegram channel. Any update will be there. You will be given the update. And lastly, follow me on this profile. And if you liked the video, if it was worth watching, it's the last request that please share these videos and like my videos and share this with all your friends and everyone so that all of them can benefit. Thank you, everyone. Thank you once again. Thank you, Bhavna. Thank you, Deepsika. Thank you, Navya. Thank you, Sudarshanan. And thank you all other people who are watching me live, and to all the people who have liked my videos and who have watch the videos. Okay, thank you very much. See you tomorrow in the regular class. Goodbye. Take care. Stay safe. Okay.